ओके सो आज की क्लास में विल डिस्कस व्हाट इज एक्टिव डायरेक्टरी. एनी आइडिया? I mean, it is access management, right? Where users like roles and everything is managed in. Okay. Is it similar with in S3, which is for AWS? Sorry. Or is it similar S3, which is in AWS? S3 is simple storage service in AWS. There is no relation between S3 and Azure Active Directory or Active Directory. I'm just talking about normal Active Directory. What is the purpose and how we will use it? No, I don't have. Okay. Samjho. Ek office hai, right? You people are walking in. Share the center. Somewhere in the corner room, you'll see some servers. One of the servers is Active Directory. Okay. Once you enter into office, the first time when you log in, kya karoge? On system on karke login karoge, right? Whether it is desktop or laptop. Then the enterprise username and password, which is being authenticated internally from here itself. उधर हमें क्या चाहिए? एक एक्टिव डायरेक्टरी का सर्वर बिठाना पड़ेगा. ओके हेलो. ओके एक्टिव डायरेक्टरी सर्वर क्या करेगा समझो. अमित इज लॉगिंग इन विथ हिज आईडी. ही विल टाइप द यूजर नेम एंड पासवर्ड. दैट यूजर नेम एंड पासवर्ड विल बी सेंटेड टू Active Directory server, and it will check whether the username is correct or not, and also it will check whether the laptop which is being authenticated is also a part of company's laptop or not. So it will check both, and then it will allow you to log in. Okay. Samjha? This is how traditional way works. Okay, now iska kya kaam hai? Main bola ki user authentication authorization. On coming to Azure, what is traditional AD? What is Azure AD? Dono mein kya antar hai? Right? Traditional Active Directory, as I said, if you have one office, I said one. अगर ये सर्वर डाउन हो गया, okay, कभी कभी आप ऑफिस में जाके लॉग इन करते वक्त पासवर्ड टाइप करोगे एंड वेलकम टू वेलकम पेज गोल गोल घूमते रहेगा एक दो तीन मिनट तक, बाद में लॉग इन होगा. Have you ever observed in your past experience delay in login? Yes, yeah, sometimes it happens. Okay, in that situation, what happens? Let's say, for example, you are logging in from Sarada Center. The local server might be down for some time, or maybe there is a network issue, or maybe the server is rebooting, or something is going on, and your request will be sent to the secondary server, which is in US, or somewhere in the other office, or other continent, wherever. So, अगर वो आईडी पासवर्ड आप भेजोगे वो उधर जाके ऑथेंटिकेट होके वापस रिप्लाई आने में टाइम लगेगा, तो इसलिए आपका लॉगिन स्लो होता है कभी कभी. ओके मतलब एक्टिव डायरेक्टरी इज नॉट अ सिंगल सर्वर. यू विल हैव मल्टीपल सर्वर्स इन योर ऑर्गेनाइजेशन दैट सर्व्स एक्टिव डायरेक्टरी फंक्शनैलिटी. ओके इफ यू वॉन्ट टू लुक एट मोर, ओके यू विल हैव टू गो टू कमांड प्रॉम्प्ट. व्हाट इज योर डोमेन नेम? What is your domain name in your office? Sorry? TechMahindra.com, right? Domain name. No. I mean, TechMahindra.com/, you log in like that every day? Yeah, I mean, att/ my user ID. att.com. See? If I say att.com, I got two different servers in public.
Okay, similarly, in your internal, if you run the same command, if you are in Office, it will give you 50-60 entries. That means with ATT domain, you have around 50 to 60 servers in your company running as a domain controllers. Each and every domain controller will act as a primary in their local location and secondary for other locations. समझो पुणे में जो है सरदार सेंटर में या हिंजवाड़ी में वो जो डोमेन कंट्रोलर रहेगा वो ये लोकेशन के लिए प्राइमरी राइट सेम इफ यू हैव अ ऑफिस इन टेकमेंद्र ऑफिस इन बैंगलोर बैंगलोर वाले के लिए ये सेकेंडरी है उनके लिए उधर लोकल रहेगा उधर से अगर सर्वर बंद हो गया तो उनका रिक्वेस्ट यहाँ पे आके ऑथेंटिकेट होके जाता है दैट इज इट एक्ट्स एज अ सेकेंडरी फॉर अदर लोकेशन एंड सो ऑन यू कैन कंबाइन ऑल द लोकेशंस अक्रॉस द ग्लोब कोई भी डोमेन हो that will be a techmahindra.com or att.com. Okay, each company has their own domains and their own domain controllers to manage those domains. Okay, so in short, what we need, if you want to learn Active Directory, first thing, need a domain for any organization, right? Secondly, so first of all, हमें एक domain चाहिए. I'll say ये use करेंगे. बार-बार हमने test किया था ना? यही use करके हमें एक active directory भी build करेंगे. Clear? Now, let's understand something about Azure Active Directory. Now, my question is. Can you tell me the difference between infrastructure as a service and platform as a service? अभी तक हमने कितने क्लासेस around 20 क्लास खत्म किया? Yeah. So, just give me one difference between infrastructure service and in infrastructure as a service, the infrastructure till server level is provided by the yes. provider. Yes. So in platform as a service, whole package will be given. Like you don't have to do anything. Okay. Just we need to install application. Okay. So इस केस में, let's say for example मुझे मेरा aim क्या है? Active directory. बिल्ड करनी है एक्टिव डायरेक्टरी किस लिए बिल्ड करना है आपने पता है ओके जस्ट टू रन द ऑर्गेनाइजेशन इन अ मोर सिक्योर एंड ऑर्गेनाइज्ड वे प्रोवाइड ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन सिक्योरिटी एंड इंटीग्रिटी बिटवीन ईच एंड एवरी यूजर अक्रॉस द ग्लोब विद इन अ कंपनी राइट सो देर आर टू वेज टू इम्प्लीमेंट एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी वन इज इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस इन एज्योर In Azure, I'm talking about. Another one is platform as a service. Okay. Normally, कैसे रहता है? Infrastructure as a service को थोड़ा side में park करेंगे. Normal scenario में कैसे रहता है? You have office in US, office in India, office in UK, office in Singapore, office in Australia, UK, India. सिंगापुर समझो एक एक ऑफिस में एक एक डोमेन कंट्रोलर बिठाया दैट मीन्स अराउंड 5 डोमेन कंट्रोलर है या एक एक जगह पे दो दो है रेडंडेंसी के लिए सो 10 डोमेन कंट्रोलर बिठाया 10 सर्वर्स दैट मे बी अ फिजिकल सर्वर और मे बी अ वर्चुअल सर्वर डजंट मैटर सर्वर मीन्स सर्वर आई नीड अ विंडोज सर्वर्स टू इंस्टॉल एक्टिव डायरेक्टरी ओके ये सारे के सारे वॉट डोमेन्स को मैं किस पे कन्फिगर करता हूँ ओके समझो ये है मेरा ऑर्गेनाइजेशन का नाम सो इफ समवन इज ट्राइंग टू एक्सेस हियर लेट्स से इधर कोई एक्सेस करने के लिए कोशिश करता है ये रहा अमित का ईमेल आईडी और अमित अगर लॉगिन करना है समझो कैसे लॉगिन करेगा /Amit. Okay.
अगर सेम इफ अमित वांट टू एक्सेस मेलबॉक्स आउटलुक में जाके ये आईडी के थ्रू मेलबॉक्स ओपन करेगा. सिस्टम में लॉगिन करना है तो ये, सर्वर में लॉगिन करना है तो ये, वीपीएन में लॉगिन करना है तो ये, राइट? दिस इज हाउ इट वर्क्स. एग्री? दैट्स करेक्ट. ओके, नाउ आई वांट टू यूज सेम थिंग इन Azure as well. सेम चीज मुझे Azure में भी इम्प्लीमेंट करना है क्योंकि आई शुड नॉट सी एनी डिफरेंस बिटवीन माई ऑफिस एज वेल एज अजूर इंफ्रास्ट्रक्चर. ऑफिस इन द सेंस दिस माइट बी अ डेटा सेंटर, दिस माइट बी अ ऑफिस, दिस माइट बी अ रिमोट ऑफिस, दिस माइट बी अ डीआर डेटा सेंटर, एनीथिंग, राइट? और वापस अभी तक हमने नेटवर्क क्लासेस में क्या सीखे? They all are connected in a private network like this. Everything in a private network. मतलब ये Active Directory server समझो इसका 10.1 है IP, इसका 2 है, इसका 3 है, इस साइट का 4 है, इस साइट का 5 है, इसका 100, 10.100 से Azure में दिया हूँ मैंने, बाकी सब रिजर्व करके रखा है मेरे लिए कुछ फ्यूचर यूसेज. सो 10.100 से सब Azure में रहेगा. तो ये मेरा डिज़ाइन है नेटवर्क पॉइंट ऑफ व्यू से. और एक्टिव डायरेक्टरी 10.1 डॉट, इधर एक्टिव डायरेक्टरी सर्वर रहेगा, उसका आईपी रहेगा 10.1.60.99 समझो, इसका 2.1.88 एंड सो ऑन. कोई तो रैंडमली आईपीस रहेगा ना. अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आके NS lookup ऐसे दे देंगे. देन इफ आई हैव अ प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन कॉन्फ़िगर्ड, नीचे मुझे 1, 2, 3, 4, 5, अगर इसमें भी एक वीएम बिल्ड किया हो दैट आल्सो एक्टिंग एज अ डोमेन कंट्रोलर, देन 2, 2, 2, 2, 10, यहाँ पे 2, 12 डोमेन कंट्रोलर रहेगा. यहाँ पे क्या दिखेगा मुझे आउटपुट में, नीचे 12 एंट्री मिलेगा. ओके, सो अगर एजोर में क्या, एजोर में क्यों है ये दोनों एजोर में क्यों? एजोर में समझो कुछ 500 सर्वर है, राइट? 500 सर्वर है एजोर में. फ्रॉम इंडिया यू आर ट्राइंग टू आरडीपी इनटू दिस मशीन. अगर ये सर्वर पे तुम लॉगिन कर रहे हो तो यूज़र नेम पासवर्ड दोगे तो ये सर्वर क्या करेगा, अब जो यूज़र नेम पासवर्ड टाइप किया ये इसको भेजेगा, भाई तू चेक कर ले बराबर आई क्या नहीं यूजर नेम एंड पासवर्ड. इफ दिस सेड ओके देन यू लॉग इन टू दिस सर्वर. इसके लिए यहाँ पे भी एक या दो, डिपेंडिंग ऑन द वर्कलोड्स यू कैन हैव मल्टीपल डोमेन्स और सॉरी डोमेन कंट्रोलर्स. दिस कॉन्सेप्ट इज क्लियर? डोमेन कंट्रोलर I'll show you. I'll build the lab and I'll show you how we can use the domain controller, how we can configure, how we integrate, how you manage. Okay? But filhal ye samjho ki domain controller ek server hai jispe Active Directory ka services chalte rahega, which will be used to manage your authentication authorizations in each location individually. मैंने अभी लॉग इन किया. ओके, इन एजर जो आपने 500 एंड जो एक्टिव डायरेक्टरी का सर्वर का दिखाया, तो इसमें जो 500 वाला ये डोमेन कंट्रोलर रहेगा और इन बिटवीन व्हाट 500 व्हाट 500 नहीं, आपने कुछ 500 लिखे है राइट? जो आई सेड 500 सर्वर है एजर में, 500 सर्वर है. ओके, 500 सर्वर, वन ऑफ द सर्वर. मैंने अभी मेरा रिक्वेस्ट वहां पे गया. ओके, वहां से फिर एक्टिव डायरेक्टरी को गया भाई. नहीं नहीं नहीं, वो 500 सर्वर में से कोई तो एक सर्वर है, इंडिया में बैठ के आप लॉगिन कर रहे हो, राइट? एंटर, व्हेन यू से एंटर इट विल आस्क फॉर यूजर नेम एंड पासवर्ड. अब तब क्या दोगे आप, ये यूजर नेम दोगे और जो पासवर्ड है आपका पासवर्ड दोगे. ये दोनों इधर भी है डोमेन कंट्रोलर, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, बट ये सर्वर यहाँ पे एश्योर में, इसका नियरेस्ट कौन सा है, ये इसके पास जाएगा रिक्वेस्ट इसके पास जाएगा और बोलेगा भाई ये अमित का यूजर नेम पासवर्ड बराबर है क्या नहीं चेक करो. देन एक्टिव डायरेक्टरी सर्वर विल से यस ही इज
his account is active, his password is right, and he has the rights to log in into this server. And if the Active Directory says okay, then you will be able to log in into this server. Otherwise, it will simply say wrong password, user ID or password is wrong, or user doesn't have a permission. कोई तो error आएगा. That depends. Server. No. That depends how you configure it. Don't go in detail in the granular level. It is high level view what I am saying. Okay. वो request मुझे कहाँ कौन सी request किधर भेजना है then I'll decide when I am deploying the server. Okay. इसके लिए wait for 15 minutes. I'll show you when that point arises. Okay. आपको डाउट समझा. ओके, इधर सर्वर है, इसके पास क्यों भेजना है, यहाँ पे है ना, इधर भी ऑथेंटिकेट कर सकता है ना. दैट इज व्हाट योर इंटेंशन, राइट? यही है ना आपका क्वेश्चन? मतलब या ओके, दैट विल कवर व्हेन वी आर डूइंग द लैब सेटअप. जस्ट अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट हाउ इट वर्क्स. हाई लेवल ओवरव्यू में ये कैसे मैनेज होगा इतना ही समझो. ओके, लो लेवल में वापस हम डिस्कस करेंगे ये कैसे काम कर रहे हैं. ओके, नाउ दिस ऑल कम्स अंडर इन. ओके, ये सब ट्रेडिशनल है, 1 2 3 4 5, ये सारे 5 लोकेशंस कम्स अंडर ऑन प्रीमिस बोलते हैं इनको, राइट? एग्री? 1 2 3 4 5. और एजूर के अंदर ये 500 सर्वर, ये जो भी एडी सर्वर्स दो बोल रहा हूँ या कुछ और सर्वर्स है इधर उधर Azure में, दो सर्वर्स यू कॉल इट एज इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस कॉम्पोनेंट्स. ओके, एवरीथिंग इज क्लियर यहां तक. दिस यू कॉल इट एज इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस कॉम्पोनेंट्स, ऑल दीज थिंग्स यू विल से ऑन प्रीमिस. उसको कैसे इंटीग्रेट करना है, क्या करना है, वो सब दूर की बात है. यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन दिस टू? नाउ विद इन एजोर if I log into Azure, left side में Azure Active Directory करके एक है, right? ये देखो यहाँ पे, right? Overview, let's see. Azure Active Directory is defaultly provided component by Microsoft. बस ज़्यादा मत अंदर जाओ. क्या बोल रहा है? What is Azure Active Directory? Is cloud-based identity and access management service which help you to employ, sign in and access the resources. समझा? Login करके check करना है. हाँ बराबर है. User authentication होगा, login करेगा और कुछ access है तो access करेगा. Access नहीं है तो then you'll get an error. You don't have permission. Right? इसका क्या काम है? Same thing. What we are discussing. इधर जो काम चल रहा है. ये एक्टिव डायरेक्टरी, एजूर एक्टिव डायरेक्टरी भी वही काम करेगा. देयर इज नथिंग न्यू इन इट, बट दिस इज डिफॉल्टली प्रोवाइडेड बाय एजूर एंड दिस कंपोनेंट यू कॉल इट एज प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस. प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस में क्या है? सब कुछ रेडी रहेगा, सब कुछ रेडी रहेगा. यू जस्ट हैव टू यूज इट, दैट्स इट. सर्वर बिल्ड करने की जरूरत नहीं, ना एक्टिव डायरेक्टरी सर्विसेज बिल्ड करने की जरूरत नहीं, इंस्टॉल करने का और लाइसेंसेस डालने की जरूरत नहीं है, एंड यूजर्स क्रिएट करने की जरूरत नहीं है मैन्युअली और ऑटोमेटेडली. ये सब चीज़ें मैन्युअली करने की जरूरत नहीं है. यू हैव एवरीथिंग रेडी. प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस में क्या है? यू हैव एवरीथिंग रेडी, यू जस्ट क्रिएट अ यूजर एंड गिव अ परमिशन. जस्ट क्रिएट अ यूजर, गिव परमिशन. ये सब कहाँ से मैनेज होगा? आपको कुछ लेना देना नहीं, एजूर देख लेगा खुद ही, राइट? रिमेंबर द डिफरेंस बिटवीन this setup and this component. This component is only this component I'm talking about. Okay. ऊपर जाके यहाँ पे सर्वर बनाएंगे, उस सर्वर पे लॉग इन करके एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉल करेंगे और कन्फिगर करेंगे, यूज करेंगे. दैट इज एंटायरली डिफरेंट. एंड ये जो कॉम्पोनेंट है, दिस इज एंटायरली डिफरेंट. कंसिडर दिस एज ब्लाइंडली प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस. अगर कोई स्टार्टअप कंपनी है, अभी जो मैंने एक्सप्लेन किया है सिनेरियो एंटरप्राइज लेवल का,
स्टार्टअप कंपनी में क्या है भाई, कुछ नहीं है, 20 लोगों का है, एक घर में ऑफिस चालू किया, उनको बोला कि ना डेटा सेंटर नहीं है, ना ऑन प्रीमाइज, ना एजोर, ना क्लाउड, ये सब बंद कर दो, कुछ नहीं, एजोर में कुछ सर्वर्स डिप्लॉय करेंगे एंड हमारा बिजनेस चलाएंगे। उस केस में 20 एम्प्लॉई है, राइट, 20 एम्प्लॉई ऑल आवर डेवलपर्स, 20 लोग सुबह आएंगे लैपटॉप लेके काम करेंगे, शाम को जाएंगे, यही कॉन्सेप्ट है शॉर्ट स्टार्टअप में है। इमेजिन उनको इतना ऑथेंटिकेशन, ऑथराइजेशन, सिंगल साइन ऑन, मेल बॉक्स वगैरह वगैरह जरूरत है क्या? नहीं ना, सिंपली व्हाट दे नीड, हाँ ये बंदा ये काम करेगा, इसको ये परमिशन चाहिए, देन व्हाट आई विल डू, आई सिंपली लॉग इन टू अजूर पोर्टल, आई एम द ओनर ऑफ द पोर्टल, राइट। 20 लोगों का यहाँ पे 20 आईडी बनाऊंगा और 20 पासवर्ड सेट करके उन सबको मेल डाल देता हूँ, भाई ये तुम्हारा एजर का पोर्टल है, इसमें लॉग इन करो, ये दिस इज योर आईडी, दिस इज योर पासवर्ड, उसमें मैं राइट परमिशन सेट करता हूँ। हाँ, एक दो टेस्टर है, दो डेवलपर्स है और दो लोग मॉनिटरिंग टीम वाले, फलाना सेग्रीगेशन। देन वंस दे लॉग इन इनटू द पोर्टल, दे कैन ओनली सी व्हाट व्हाट आई हैव सेंट। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? ओके, सो दिस इज स्टार्टअप। इनके लिए अभी तक मैंने जो डिस्कस किया था, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस में ऑन प्रीमाइज में एक सर्वर बिठाएंगे, एक एक कंट्री में या एक एक लोकेशन में एक सर्वर बिठाएंगे, एजूर में भी कुछ 500 सर्वर है, उधर भी एक एक्टिव डायरेक्टरी बिठाएंगे, इतना सारा इंफ्रा इनको जरूरत है क्या? नहीं ना, दे रियली डोंट बोदर अबाउट ऑल दिस थिंग्स, दे सिंपली वॉन्ट एश्योर जितना कम कॉस्ट में हो सके उतना कम कॉस्ट में उनका बिजनेस चलाना है। उस केस में एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी जो कॉम्पोनेंट है यहाँ पे, दिस विच इज फ्री ऑफ कॉस्ट एज ऑफ नाउ, अगर आप प्रीमियम प्रीमियम अकाउंट नहीं लोगे, मतलब प्रीमियम सर्विस नहीं लोगे, देन विच इज फ्री ऑफ कॉस्ट, यहाँ पे जाओ क्लिक करो। ओके, दिस इज योर एक्टिव एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी यूजर्स ग्रुप्स। ओके, वन सेकेंड बालाजी, कोई साउंड दे किचवा, यूजर्स एंड ग्रुप्स यहाँ पे जाओ सिंपली, और कुछ यूजर्स रहेगा, इग्नोर दीज यूजर्स, पुराना क्लास में जिसको क्लास लिया था उनका है, ठीक है। न्यू यूजर सिंपली आई से क्रिएट यूजर, जो भी डिटेल से फिल करके एस क्रिएट करता हूँ, और यहाँ पे पासवर्ड भी रहेगा कहीं, तो देखिए कहाँ पे पाए, आइडेंटिटी, नहीं, आइडेंटिटी नहीं, एक मिनट है, हाँ ये देखो पासवर्ड अभी अनेबल हुआ, पहले नहीं था, राइट। लेट मी क्रिएट अ पासवर्ड, आई विल सेट द पासवर्ड, आई विल मेल इट टू समवन हु न्यूली जॉइंड, बोलेंगे भाई ये यूजर नेम है और ये पासवर्ड है, रोज तुम आके इस पे लॉग इन करो, और व्हाट इज योर ड्यूटी, जस्ट मैनेज योर ड्यूटी, उसको बताता हूँ मैं क्या करना है भाई, आके पोर्टल में, इफ ही इज इंटेलिजेंट इनफ, इफ ही इज अ डेवलपर, ऐप सर्विस है एक, उस ऐप सर्विस में उसका जो भी कोड है वो कोड डेवलप करके टेस्ट करते बैठेगा, उसको उतना ही परमिशन दूंगा। आई डोंट रिक्वायर एनी एक्टिव डायरेक्टरी, आई डोंट रिक्वायर एनी सर्वर, आई डोंट रिक्वायर एनी नेटवर्क, आई डोंट रिक्वायर एनी फायरवॉल, नथिंग, सिंपली एक यूजर क्रिएट करेंगे और एक सर्वरलेस आर्किटेक्चर है एजूर में, जिसपे आपका कोड आप कॉपी पेस्ट करके टेस्ट कर सकते हो दिन भर, राइट। डेवलपर्स को और क्या चाहिए, यू गॉट माई पॉइंट, राइट। सो उस केस में सिंप्लीफाई करने के लिए दिस प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस कॉम्पोनेंट पिक्चर में आता है, दिस इज वेरी सिंपल एंड ईजी टू मैनेज, नो नीड टू वरी अबाउट मैनेजिंग द एंटिटीज और पासवर्ड्स और अदर स्टफ, और आपका यूजर आईडी किसी को शेयर करने की जरूरत नहीं, जितने जितने यूजर है, जितना एम्प्लॉय है उतना यूजर बनाओ, यहाँ पे यूज करो, दैट्स इट, डन। देर इज नो रिलेशन बिटवीन योर ऑन प्रीमाइस एंड एजोर एक्टिव डायरेक्टरी इन स्टार्टअप सिनेरियो। स्टार्टअप का सिनेरियो मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे यूजर बनाएंगे पोर्टल के अंदर ही और उनको मेल डालेंगे, भाई ये यूजर नेम पासवर्ड इतना ही है, बट उन लोग क्या करेगा, एसेट मेरे पास लैपटॉप देने के लिए भी क्या बताए कॉस्टिंग नहीं है, ब्रिंग योर ओन लैपटॉप्स, उनके घर के ही लैपटॉप लेके आएंगे, उन लोग एक्सेस करेंगे चले जाएंगे, दैट मीन्स आई डोंट हैव एनी कंट्रोल ऑन देयर लैपटॉप्स, उन लोग लॉग इन करेगा, मैं जो यूजर नेम पासवर्ड दिया हूँ वो यूज करके दे स्टार्ट वर्किंग एवरी डे। नो, आई वॉन्ट टू इंटीग्रेट दीज टू, देन देर इज अ प्रॉब्लम,
यहाँ पे भी एडी चाहिए, यहाँ पे भी एडी चाहिए, देन दैट इज एंटरप्राइज लेवल कॉन्फ़िगरेशन। ये स्टार्टअप वाला सिनेरियो समझ में आया आपको? ओके, इस केस में क्या करेंगे, वेरी सिंपल, मुझे यही डोमेन चाहिए। नाउ कनेक्ट विथ अजोर, दैट इज डीएनएस जोन के साथ, जोन ए करो, थर्ड कनेक्ट विथ अजोर एडी, अजोर एक्टिव डायरेक्टरी जो है उसके साथ कनेक्ट करो, क्रिएट यूजर्स एंड ग्रुप्स, मैनेज फॉर स्टार्टअप्स एसेट। ये चार स्टेप करोगे देन योर स्टार्टअप कंपनी इज रेडी विथ ऑल द यूजर ऑथेंटिकेशन एंड ऑथराइजेशन। कैसे? आई हैव डोमेन, डू आई हैव अ डोमेन? यस आई हैव अ डोमेन। कैसे? लेट्स स्टार्ट, आई विल गो टू गोडैडी। So I have this. Go to DNS. Already DNS configure किया हुआ है. Last time हमने बहुत सारे testing और हर एक class में जो भी किए, right? I have a domain. Now I want to integrate this domain into my Azure. So how to do that? Go to Azure. What is first step? DNS zones. Agree? Domain है और DNS zone क्रिएट करो, क्रिएट DNS zone, ओके, junya.co.in, राइट? सो द व्यू create. Done. So let it create. Yes, I'll put it on mute, everyone. Okay, DNS has been created. Let me see if we have multiple resource groups. Okay, fine. So refresh, you'll see some other component. Yes, DNS zone is there. Now go to DNS zone. See what all the entries we have. 06 का आया है, right? यहाँ पे आके चेक करो, ये 06 है, कुछ और है, 06 ही है, बराबर। So no need to modify, right? Otherwise कैसे modify करना है आपको पता ही है, right? Now I want to use this domain in my Azure AD. Azure AD में connect करना है, Azure AD मतलब platform as a service वाला, कहाँ पे? यहाँ पे। So just open up, open it in new tab. Watch carefully. Okay. Now, यहाँ पे, if you scroll down, multiple options, we'll see some of them later. Custom domain names. ओके, कस्टम डोमेन नेम्स, यहाँ पे आप कस्टम डोमेन नेम्स दे सकते हो। मैंने दूसरा क्लास लिया तब ये कस्टम डोमेन दिया था, जस्ट लीव दिस। बाय डिफॉल्ट व्हेन आई रजिस्टर माई सेल्फ इन टू एजोर, यू विल गेट दिस एज योर डिफॉल्ट
primary domain. Means, agar I have aap dekhoge, this is my username, email ID, right? Wahi email ID club ho jayega. 187 outlook dot on microsoft.com. On microsoft.com is the domain which defaultly provided by Microsoft. Aapko yahan pe ye use nahi karna hai. If you want to use it, you can use this domain, by the way. Kaise? Haan, mujhe aise hi login dena hai sabko. Toh de sakta hu. User banao. Okay. New user. Yahan pe dekhiye. Amit @ ye pura naam aayega. Ye hai. Ab Amit ko login karte waqt kaise dena padega? Yahan pe aa jaiye. portal.azure.com में just give me one moment ये by default login हो जाता है मेरे account से sign in with different account ये पूरा देना पड़ेगा ऐसे देना पड़ेगा लॉगिन करते वक्त दिस लुक्स वेरी ऑड राइट सो इससे अच्छा कस्टम डोमेन यूज करेंगे कस्टम डोमेन क्या था मैंने सेलेक्ट किया कस्टम डोमेन ये सो उसको कैसे रजिस्टर करना है दैट विल सी सो आई डोंट वांट टू क्रिएट एनी यूजर विद दिस नेम ओके नाउ गो टू डिफॉल्ट डायरेक्टरी यहां पे कस्टम डोमेन्स ये जो भी कस्टम डोमेन ऑलरेडी ऐड किया हुआ है इसको डिलीट कर देता हूँ जो पुराना राइट डिलीट डन ये चला गया रिफ्रेश स्केड्यूल फॉर डिलीशन ओके फाइन वो डिलीट हो जाएगा इससे कुछ लेना देना नहीं नाउ आई वांट टू ऐड माय ओन कस्टम डोमेन कैसे करना है gonye.co.in राइट दिस इज द डोमेन जस्ट क्लिक ऐड डोमेन डोमेन तो ऐड हो गया ये बोल रहा है कि टू यूज दिस डोमेन विथ योर Azure AD create a new text record in with your domain name registered with below info agar aapko ye use karna hai matlab aapne de diya kuch to aang band karke but ye genuine hai nahi hai ye domain sach mein aapka hai kya nahi wo kaise validate karenge maine already us naam se ek dns zone create kiya ho aur dns zone उधर पॉइंट किया भी हो कहाँ पे गोडैडी में मुझे गोडैडी में ये डोमेन है मेरे नाम पे आई एम द ऑथराइज पर्सन फॉर दिस डोमेन एंड आई हैव अपडेटेड दिस रिकॉर्ड्स मीन्स आई एम द ओनर ऑफ दिस डोमेन सो यहाँ पे मैंने डीएनएस रिकॉर्ड क्रिएट किया हो ये डीएनएस रिकॉर्ड इसके साथ इंटीग्रेट करना पड़ेगा एक्टिव डायरेक्टरी में ताकि एडी समझेगा कि हाँ ये shatgunia.co.in मेरा ही है आई कैन यूज इट नाउ इसलिए नीचे जो है वेरीफाई करके वेरिफिकेशन विल नॉट सक्सीड अंटिल यू हैव कॉन्फ़िगर्ड योर डोमेन विथ योर रजिस्टर्ड एट डिस्क्राइब्ड अबव ओके पहले इसको वेरीफाई कर लेते हैं कैसे करना है गो टू डीएनएस जोन क्रिएट अ रिकॉर्ड सेट क्या क्रिएट करना है यहां पे देखो एलियास नेम क्या था कॉपी द एलियास नेम एंड पेस्ट द एलियास नेम हियर ओके व्हाट इज द टाइप रिकॉर्ड टाइप टीएक्सटी सेलेक्ट रिकॉर्ड टाइप टीएक्सटी ओके और क्या है डेस्टिनेशन टू और पॉइंट टू एक्सेस ये कुछ तो रैंडम नंबर दे दिया कॉपी दिस रैंडम नंबर एंड पेस्ट इट हियर दिस इज द वैल्यू राइट और टीटीएल ट्रांसैक्शन टाइम लिमिट 3600 सेकेंड्स बाय डिफॉल्ट 3600 डन क्लिक ओके सो यहां पे रिकॉर्ड क्रिएट हो गया मतलब नाउ रिकॉर्ड हैज बीन क्रिएटेड इफ यू क्लिक वेरीफाई दिस विल सेंड अ रिक्वेस्ट टू डीएनएस जोन दिस डीएनएस जोन दिस रिकॉर्ड विल सेंड अ रिक्वेस्ट टू दिस डीएनएस नेम्स दिस डीएनएस नेम्स विल सेंड अ रिक्वेस्ट टू
this, and GoDaddy will confirm, yes, this is the domain. It has, सच में है करके ये बताएगा. ओके, नाउ जस्ट वेरीफाई. यस, सक्सेसफुली वेरीफाइड. नाउ योर डोमेन. या once you complete this, can you show us the flow once in the diagram, like how the flow is going? Yes. इसलिए इसके लिए वीडियो जरूरी है और बहुत कंफ्यूजिंग है. ठीक है, I'll explain. एक बार अगर ड्रॉ करेंगे आप तो इजी हो जाएगा समझ. वेरी सिंपल. नहीं, पहले GoDaddy में डोमेन ले लो, उसके बाद DNS जोन क्रिएट करो, उसके बाद AD के साथ कनेक्ट कर दो. AD के साथ कनेक्ट करते वक्त क्या करना है, यहाँ पे स्टेप है वेरीफाई. वेरीफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्रिएट रिकॉर्ड सेट इन DNS जोन. राइट, ये DNS जोन में यहां पे रिकॉर्ड सेट क्रिएट किया हूं. पहले रिकॉर्ड सेट क्रिएट करके देन क्लिक वेरीफाई ऑन AD. समझे क्या, इतना ही स्टेप है बीच में, अगर इन डिटेल लिखना है तो. ओके, गॉट इट. सो पहले इधर लॉग इन किया हो, ये डोमेन है नीचे. ये कैसे देना है आपको पता है, यहाँ पे आके Azure में DNS जोन क्रिएट करो और जो वैल्यूज आया यहाँ पे प्लेस कर दो, डन. उसके बाद एक्टिव डायरेक्टरी में कैसे, जस्ट क्लिक ऑन एक्टिव डायरेक्टरी, यू विल गेट दिस पेज. यहाँ पे कस्टम डोमेन्स में आ जाओ, एड अ कस्टम डोमेन, डोमेन का नाम दे दो एड डोमेन. वो बोलेगा नीचे वेरीफाई बटन. वेरीफाई बटन से पहले वो खुद ही एक कुछ वैल्यूज देगा, वो वैल्यूज कॉपी कर ले और यहाँ पे आके रिकॉर्ड सेट क्रिएट करो. वंस रिकॉर्ड सेट इज क्रिएटेड, कम हियर वंस अगेन एंड क्लिक वेरीफाई. इफ यू क्लिक वेरीफाई देन यू विल सी योर डोमेन इज वेरीफाइड एंड सक्सेसफुली एडेड हियर. ओके, वंस दिस इज एडेड यू कैन मेक दिस एज अ प्राइमरी. इफ यू मेक दिस एज अ प्राइमरी, ये जो डिफॉल्ट डोमेन है ये हट जाएगा मेरा. यहाँ पे कुछ दिख रहा है ना, कुछ डिफॉल्ट करके, राइट, ये हट जाएगा. फिलहाल मेरा डिफॉल्ट कौन सा है, मैंने जब लॉग इन किया, जब मेरा आउटलुक का अकाउंट है तो ये मेरा डिफॉल्ट डोमेन है. राइट, दिस इज माई डिफॉल्ट डायरेक्टरी डोमेन. इफ आई से दिस इज माई डिफॉल्ट डोमेन मेक एज अ प्राइमरी, यहाँ पे ये पूरा अरेज हो जाएगा, ये आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा इन योर रियल टाइम. समझेगा, इफ आई प्लेस इट, आई मीन इफ आई प्लेस लाइक दैट देन आई नीड टू कीप माई DNS जोन, आई नीड टू कीप माई GoDaddy, एवरीथिंग इंटैक्ट, एवरी डे आई विल गेट अ बिल. समझा क्या मैं क्या बोल रहा हूँ, हर एक ट्रांजेक्शन, हर बार मैं जब लॉग इन करता हूँ तो उसका अलग से बिल आएगा, एक एक ट्रांजेक्शन का, पर मंथ 2 रुपये 3 रुपये जो भी है, बिकॉज DNS रिकॉर्ड हैज ट्रांजेक्शन लिमिट, 10,000 रिकॉर्ड्स और 10,000 ट्रांजेक्शन पर मंथ फ्री, उसके बाद बिलिंग होगा, वैसे कुछ तो रहेगा ना उसका, तो उस बेसिस पे बिलिंग आता है. दैट्स अ सेकेंडरी पार्ट. नाउ डोमेन इज एडेड. आफ्टर द डोमेन इज एडेड, क्रिएट अ यूजर्स, मैनेज यूजर्स फॉर स्टार्टअप्स. स्टार्टअप्स के लिए क्या कर सकते हो, सिंपली कम हियर यूजर्स. ओके, क्रिएट अ यूजर. ओके, अमित, आई विल से AZ_Amit बिकॉज एज्योर के अंदर है इसलिए AZ_ दे रहा हूं. shatgunya.co.in is Amit, लास्ट नेम जो भी है, आई डोंट, इतना मुझे पता नहीं इसलिए कुछ दे नहीं रहा हूं. लेट मी क्रिएट अ पासवर्ड. ओके, ये सब देना है तो दे दो, कौन से लोकेशन से यूज करना है, कौन सी ग्रुप में परमिशन देना है, एवरीथिंग यू कैन गिव इट. अदरवाइज यू सिंपली क्रिएट अ यूजर. यूजर हैज बीन क्रिएटेड अमित. ईमेल आईडी देखिए, ये है अमित का ईमेल आईडी. ओके, इफ यू सी
all the other users dekh raha hai ki ignore this. When we integrate our own domain again, you will get some other users like this. Ye aap chhod do. Ye jo hai Microsoft account, this is my default user. When I log in with the my Gmail ID, Gmail or Outlook, when I create the Azure portal, Azure account myself, this is the default account. Now I created one manual user with my custom domain. Okay, even I can log in with this. How to log in? Yahan pe aa jaiye, az_amit@.co.in. Right? Next. It will ask for password change. Ye dekhiye. Done. Now you logged into. Look here, with this user, and if I want to see all the resources, yes, I can see the resources. Nothing. So you have to add him resource group, right? I think once you create the user. User, that's it. I gave a user. Okay, but I haven't given any permission. That is the reason why welcome to Azure, kuch to create karo. Okay. एक सिंपल यूजर है, लॉग इन किया, उसको कुछ परमिशन नहीं है, ही कैनॉट डू एनीथिंग एंड ही कैनॉट सी वॉट आई हैव अनलेस अंटिल आई गिव द परमिशन, ही कैनॉट सी. ये तो बाई डिफॉल्ट दिखेगा. अगर समझो रिसोर्स ग्रुप में क्लिक करेंगे, मेरा रिसोर्स ग्रुप इसको दिखना तो चाहिए, कुछ दिख ही नहीं रहा है. बिकॉज फॉर दिस अकाउंट इट्स ब्रांड न्यू फॉर एज्योर. Azure सोच रहे कि ये ब्रांड न्यू अकाउंट है. लॉग इन किया, बराबर है, लॉग इन कर दिया, बट हमने यहाँ पे कुछ परमिशन ही दिया नहीं, तो कैसे होगा काम? नहीं होगा. देन व्हाट आई विल से, आई कैन गिव परमिशन एट डिफरेंट लेवल्स. आई विल गो टू रिसोर्स ग्रुप. मेरा एक रिसोर्स ग्रुप है, ये रहा. इस रिसोर्स ग्रुप में आई एम में जाके add a role assignment. Yes, assign some role. To whom I need to assign, which role I should assign, I will say reader permission only he can see. Az Amit, let's go, de do permission. Done. Assignment is successfully done. अभी वापस आ जाओ यहाँ पे, गो टू होम, यहाँ पे जाके रिसोर्स ग्रुप में जाइए. यू शुड सी सम रिसोर्स ग्रुप नाउ, स्टिल नॉट कमिंग अप. लेट मी लॉग आउट एंड वंस लॉग इन अगेन. नॉट दिस अकाउंट, सॉरी. This account, right? Password. Okay, now you'll see resource group. Hey, देख अभी resource group दिख रहा है जब मैं permission दिया था. और अगर मुझे यहाँ पे आके मेरा मेन अकाउंट है ना, इसमें देखो और बहुत सारे रिसोर्स ग्रुप है, राइट? बट अमित को मैंने एक ही दिया, तो अमित जब लॉग इन करेगा उसको एक ही दिखेगा, बाकी कुछ दिखता नहीं. नीचे क्या है, ऊपर क्या है? गॉट इट? यस. ओके, दिस इज हाउ, इमेजिन दिस इज हाउ स्टार्टअप्स वर्क्स. सिंपल, लॉग इन करो, कस्टम डोमेन लो और उसके साथ इंटीग्रेट कर दो, परमिशंस दो
or ask them to create a application or a create a application or a deployment deploy karne ke liye code deploy karne ke liye app service jo bhi hai they can create and they can use it. Okay, now this is there is nothing to do with your on-premise. On-premise mein agar hame kuch touch kiya kya AD wagera kuch touch kiya nahi na, simply by using defaultly provided Azure Active Directory service I am talking about. Okay, just give me one moment, someone is calling. Hello. Hello. Yes. मैं क्लास नहीं नहीं श्रीनिवास बोल रहा हूँ, मैं क्लास में हूँ, बाद में फ़ोन करो क्या मैं? ठीक है, ये क्लास होने के बाद मैं आपको फ़ोन करता हूँ. थैंक यू. या सॉरी, यहाँ पे एज़्योर एक्टिव डायरेक्टरी पे गया विदाउट एनी सर्वर विदाउट एनी लाइसेंस विदाउट एनी थिंग. आई सिंपली क्रिएटेड माई कस्टम डोमेन and created some users and assigned some roles, asked them to do the job on a daily basis. This is the startup kind of setup. Ye samjha ya nahi samjha? Okay, then I'll say this is platform as a service component. ओके, यहाँ पे हमें कुछ एडी वगैरह बिल्ड किया क्या? नहीं ना, नहीं. ओके, मैं और ऑन प्रीमाइज में एक यूजर है, उसके उसका इसका कुछ लेना देना है क्या? नहीं ना, नहीं. ओके, सिंपली मैनेज एवरीथिंग फ्रॉम एज्योर इटसेल्फ. ओके, नाउ द सेकंड पार्ट इज फिफ्थ. लेट मी ओपन अप, और किसी को तो आज सिखाया था और उसका पॉइंट्स अच्छा लिखा मैंने. Before I forget, किसका इसमें सेव किया मैंने? Let's see. Yeah, I did not. I'll just copy this. Okay, just for my reference, rather than stressing too much. Okay. Now, coming to second scenario. सेकेंड सिनेरियो क्या था? लेट मी ओपन अप द पेंट. यही है ना एक्चुअल सिनेरियो. नाउ व्हाट आई डिड, ये बॉर्डर वाला छोड़ दो. अभी तक मैंने क्या किया था? बस यही टेस्ट किया, प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस. इस पे शटगुनिया जो भी अकाउंट है वो इंटीग्रेट कर दिया और यहाँ पे एक यूज़र क्रिएट किया और पोर्टल के अंदर एक्सेस दे दिया, टेस्ट किया, हो गया मेरा काम. राइट? नो, दिस इज नॉट द रियल टाइम सिनेरियो. व्हाट आई वांट टू डू, आई वांट टू इंटीग्रेट माय ऑन प्रीमाइज विथ दिस प्लेटफॉर्म सर्विस एज ए कंट्रोल कॉम्पोनेंट. मतलब इन शॉर्ट व्हाट आई विल डू, अभी मेरा प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस वाला कंपोनेंट प्रॉपरली कॉन्फ़िगर्ड है. इफ आई वांट लेट मी क्लियर दिस ऑफ. या इतना तो चाहिए. ओके, आई हैव प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस कंपोनेंट इन एज्योर. व्हाट वाज दैट? एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी. राइट? इसके अंदर मैंने क्या किया, एक कस्टम डोमेन सेटअप किया था. एंड एक यूजर भी क्रिएट किया हूं. फॉरगेट अबाउट अदर यूजर्स विच आर रिफ्लेक्टिंग बिकॉज ऑफ द अदर क्लासेस. मुझे डिलीट करने के लिए टाइम नहीं मिला, ये सब छोड़ दो. एक यूजर क्रिएट किया अमित करके. राइट? नाउ यहां पे अमित करके एक यूजर है. दिस इज लोकल यूजर विद इन द पोर्टल. नो, व्हाट आई विल डू, मेरे पास ऑर्गेनाइजेशन भी है. इन द सेंस एक ऑर्गेनाइजेशन भी है, नथिंग टू डू विथ माय एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी. ऑर्गेनाइजेशन इन द सेंस
समझो, ऑन प्रीमिस भी है, एज्योर भी है. ओके, इमेजिन दिस इज प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस. इमेजिन ये भी एज्योर में ही है बट इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस. ऑन प्रीमिस में मैं कुछ, मेरे पास कुछ है नहीं. इमेजिन आई हैव समथिंग ऑन प्रीमिस, सॉरी प्रीमिस पुणे. ठीक है, यहाँ पे पुणे में एक सर्वर रूम में, एक ऑफिस में एक सर्वर है, राइट. और एज्योर में भी ईस्ट यूएस में एक विनेट क्रिएट किया हूँ, एक सर्वर डिप्लॉय किया हूँ, राइट. ये दोनों को अभी तक हमारा जो क्लासेस, जितने भी क्लासेस हुए नेटवर्किंग का, राइट, नेटवर्किंग का अभी तक जितने भी क्लासेस हुए, कैन वी एस्टैब्लिश साइट टू साइट वीपीएन बिटवीन दीज टू, पुणे एंड एज्योर इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस इन यूएस? इज इट पॉसिबल or not? Hello? Yes, possible. Possible? Now, Pune office mein imagine 10.1 dot, sorry, 10.2 dot, 0.0/16. Aur Azure mein maine diya tha 10.1.0.0/16. ओके, इस सर्वर को क्या आईपी आएगा आपको प्रेडिक्शन के हिसाब से? 10.1.1.4. एग्री और डिसएग्री? ये वीनेट है, इसके अंदर सबनेट भी रहेगा, सबनेट के अंदर वर्चुअल मशीन भी है, राइट. नाउ यहां पे ये भी एक सर्वर है ऑफिस में, इसका आईपी कुछ बल्तीच आईपी है, मान लो 10.2.99.167 कुछ तो. बट ये सर्वर एक दूसरे के साथ बात कर सकता है क्या? नहीं कर सकता प्राइवेट नेटवर्क में. लिंक करना पड़ेगा ना? हाँ, करना पड़ेगा. नहीं, आपका आवाज आ नहीं रहा है कुछ तो. सही से बोलो, क्या करना पड़ेगा? नेटवर्क पीरिंग. अरे भाई, पीरिंग का क्या, इधर पीरिंग का कॉन्सेप्ट ही नहीं है. पीरिंग इज बिटवीन टू लोकेशंस विद इन एज्योर. आई सेड ऑन प्रीमिस एंड एज्योर, देयर शुड बी अ साइट टू साइट वीपीएन. ओके ओके, गॉट इट गॉट इट. ओके, ये जो एरो जो लिखा हूँ इसका मीनिंग है मेरा पुणे ऑफिस और एज्योर के बीच में वीपीएन ऑलरेडी है. आई डोंट वॉन्ट टू रिपीट दैट अगेन. इमेजिन, प्रीवियस क्लासेस छोड़ो मत. ओके, अभी इस आईपी को पिंग कर सकता है कि नहीं प्राइवेट आईपी में, ओवर द प्राइवेट नेटवर्क? इज इट पॉसिबल और नॉट? इतना ही है, यस और नो? या एग्री? यस, या. नाउ इफ आई इंस्टॉल विंडोज सर्वर 2019 हियर, इफ आई इंस्टॉल विंडोज सर्वर 2019 हियर एंड बाय यूजिंग दीज टू कैन आई क्रिएट वन कॉमन डोमेन कॉल्ड? Is it possible to install a domain controller like this? आपके prediction है, आपको पता है नहीं पता है वो judge नहीं कर रहा हूँ, right? Can I join two servers? Previous example में देखो, previous example में high level में मैं ये बोल रहा था, भाई ये देखो एक एक office में एक एक server है, सबको commonly एक domain में join करता हो. एंड आई सेड यहाँ पे आके एनएस लोग आप मारेंगे 10 एंट्री मिलेगा, राइट. नाउ लो लेवल में, दैट दिस इज हाई लेवल, आई सेड ज्यादा अंदर मत जाओ उस टाइम पे. अभी बताओ इस केस में इज इट पॉसिबल टू ज्वाइन दीज टू सर्वर्स इनटू वन डोमेन? और डोमेन में कैसे ज्वाइन करना है, उसका क्या स्टेप्स है, कॉन्फ़िगर क्या करना है, कैसे करना है, वो सब बाद में देखेंगे. बट बाय लुकिंग एट दिस पिक्चर,
both machines are talking to with each other over the private network, and can these two machines will be added to one domain? Is it possible? Yes or no? Yeah, sure, yeah. So there will be only one domain controller, I think, right? In this case. No, both will act as a domain controller. Okay. In this picture, this on-premise treat, I'm going to previous image again. Don't confuse. Previous image again. This is my Pune office. I'm so sorry. Okay. This is my Pune office, I said. Right? And this is my Azure US, I said. इन दोनों को ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो. ये दोनों को बाहर निकाल के मैंने अलग से ये पिक्चर बनाया हूँ. उतना ही है. I hope you got the. Yes. Yeah. So we can. Yeah. Definitely. Yeah. I hope you got the picture now, right? And also, yeah. दूसरे पिक्चर में मैंने क्या किया था? यहाँ पे देखिए, अलग से एक कोने में, अलग से एक कोने में प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस कुछ तो इधर लिखा था, राइट? इट इज स्टिल देयर इन माय लो लेवल डिजाइन. इट इज स्टिल देयर इन माय लो लेवल डिजाइन. इफ यू लुक एट प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, यस. ओके, सो इतना बड़ा इंफ्रा को मैंने छोटा करके एक सिनेरियो लिया, राइट? नाउ सॉरी, इसको कैसे कैसे ज्वाइन करना है वो सब बाद में देखते हैं. इफ दिस सिनेरियो इज ओके, देन फिलहाल मेरे पास तो करने के लिए ये सेटअप है ही नहीं, राइट? ओके, बट इमेजिन वैसे रहेगा ये सेटअप. इस पार्ट इज नॉट देयर, बट इमेजिन इट इज ऑलरेडी देयर. ऐसे समझो, एक सर्वर बिल्ड करके उसमें ये डोमेन कॉन्फ़िगर कर सकते हो मैं. एक बार डोमेन कॉन्फ़िगर हो गया, आई कैन ऐड एन नंबर ऑफ सर्वर्स इनटू दैट डोमेन. इट इज वेरी सिंपल. आई विल शो यू हाउ टू डू दैट. ओके, इसके लिए क्या स्टेप है? आई विल गिव यू द रेफरेंस वीडियो ऑन प्रीमिस में. इट्स वेरी वास्ट टॉपिक. आई कैन नॉट क्लब एवरीथिंग इनटू, आपको ओवरलोड नहीं करना चाहता हूँ, फिर भी I'll try my level best. Started recording. Hello. One second. यहाँ पे कहीं तो Active Directory करके लिखा हुआ रहेगा. या देखिए, ये वीडियो है. ये देखो, ये वीडियो में क्या लगता है, विंडोज हाउ टू इंस्टॉल एंड कॉन्फ़िगर डोमेन कंट्रोलर एंड ऐड सर्वर्स. ओके, ये वीडियो अगर देखोगे ऑन प्रीमाइज में, आई मीन दिस वीडियो रिफर्स दिस पार्ट. ऑन प्रीमाइज में एक सर्वर कैसे बनाना है, उसमें डोमेन कंट्रोलर कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे कन्फिगर करना है, वो ये वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया हूँ. Okay, let me paste it in this document itself. Refer this to if you have any questions. Okay, ye on premise ke liye refer karega. And coming back to my picture, can I do it on Azure? Mera haath mein hai infrastructure as a service, I can do it. Can we build this setup? Can we this configure? And can we join these two? Is it possible or not? I'm saying, ये भी Azure में, फिर भी it requires logical connectivity between both of them, and इसको क्या बोलते हैं, using some component called Azure AD Connect. Okay, is a simple tool. ये use करके हम इस server में जो Active Directory चल रहा है ये और मेरा प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस में डोमेन है, इसके साथ दोनों को सिंक कर सकता है. और इस एक्टिव डायरेक्टरी ऑन प्रीमाइज में 1 लाख एम्प्लॉई है, कंपनी का स्ट्रेंथ 1 लाख, उसमें बहुत सारे यूजर्स है इंक्लूडिंग सिक्योरिटी एंड रिसेप्शनिस्ट एवरीवन.
but to whom I should give access to Azure portal. Azure portal में किसको access देना है? I know, I'm sure. मेरे पास 10 group है, AD groups, जिसपे Azure admins है, और DB admins है, and managers है, also business owners, and billing team. ऐसे कुछ अलग-अलग बल्टीच group है. I need to identify out of 1 lakh, how many users can get the access on my Azure Active Directory. I can control it, right? So if I connect both of them using AD sync, all the users will replicate here. यहाँ पे sync हो जाता है. Sync होने के बाद आपका मर्जी है, जिसको access देना है आप दे दो, जिसको नहीं देना है वो login नहीं कर पाएगा. Okay. You got the scenario now? Yes. Okay, now let's start with the system build within the infrastructure as a service. Okay, let's go to Azure and go to resource groups. VNet, virtual networks. Add VNet. Management VNet. इसमें management VNet क्यों दे रहा हूँ? ये सब management service ही इसमें रखता हूँ. Production service नहीं. Management service means backend मुझे business चलाने के लिए जो चीजें चाहिए वो service इस VNet में रखता हूँ. और AD subnet. AD subnet क्यों? ये सबनेट में सिर्फ एक्टिव डायरेक्टरी सर्विस ही रखता हूं. यू गॉट इट व्हाट आई एम सेइंग? राइट. क्रिएट एसटीएस रिसोर्स ग्रुप. क्रिएट. नाउ द सेकंड पार्ट ऑफ द लैब, यू हैव टू क्रिएट एज्योर वीएम एंड DNS का थोड़ा मॉडिफाई करना जरूरी है. आई विल शो यू हाउ टू डू दैट. उसके बाद उस सर्वर के अंदर हाउ टू इंस्टॉल डोमेन कंट्रोलर एंड देयर सर्विसेज, और उस डोमेन कंट्रोलर सर्विसेज को प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस के साथ. Azure AD मीन्स इमेजिन प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस. ऑन प्रीमिस AD और IaaS AD सर्वर. On-premise AD हो या within the Azure IaaS infrastructure as a service through एक VM create किया, उसके अंदर AD install किया, इसको platform as a service के साथ logically connect कैसे करना है? Using AD account. Azure AD connect बोलते हैं इसको. वो कैसे करना है वो देखते. उसके बाद on-premise में या infrastructure as a service में there is no difference. कहीं पे भी create कर दो replicate हो जाएगा. Create users and groups. वो users platform as a service में replicate होना चाहिए. जब replicate हो गया उनको permission कैसे देना है वो भी दिखते हैं. Okay? Just refresh. So, Shri, हर एक विनेट में we need to have one active directory server क्या? No. एक विनेट में 1000 सर्वर है और एक विनेट है उसमें भी 1000 सर्वर है. वो 1000 सर्वर ये 1000 सर्वर बात ही नहीं कर सकता है क्योंकि पेयरिंग नहीं है. अगर पेयरिंग रहेगा पूरा पेयरिंग में एक दूसरे के साथ सब बात कर सकता है. एग्री? सो दो विनेट के बीच में पेयरिंग हो गया, कहीं पे भी एक जगह पे एक्टिव डायरेक्टरी सर्वर बिठाओ, देन इट्स फाइन. वो सर्वर हर जगह पे एक्सेस होना चाहिए, इतना ही है. बेस्ड ऑन द लोड. अगर ज्यादा लोड हो रहा है, इंफ्रा बहुत बड़ा है, देन यू नीड टू हैव मल्टीपल डोमेन कंट्रोलर सर्वर्स. एक सिंगल सर्वर पूरा लोड हैंडल नहीं कर पा रहा है, देन यू विल सी मल्टीपल सर्वर्स, मल्टीपल डोमेन कंट्रोलर सर्वर्स.
ओके कितने डोमेन कंट्रोल सर्वर्स है मैंने बताया था, एनएस लुकअप, वो डोमेन का नाम दे दो, वो पूरा लिस्ट बताएगा हाँ ये कंपनी में कितने डोमेन कंट्रोल सर्वर्स चल रहा है, वो एज्योर में होने दो, वो एज्योर में होने दो, ऑन प्रीमाइस में होने दो, इंडिया में होने दो, यूएस में होने दो, कहीं पे भी होने दो, कुछ फर्क नहीं। ओके क्योंकि एडी एडी का जो डेटाबेस है वो क्या है, जितने भी डोमेन कंट्रोलर है उन सब हर दूसरे के साथ वो डेटा एक्सचेंज करते रहते हैं। मान लो अमित इज लॉगिंग इन फ्रॉम पुणे, ओके आज पासवर्ड एक्सपायर हो गया, ओके और सॉरी कोई तो ज्वाइन किया क्या या कोई लेफ्ट किया, ओके हाँ अमित का पासवर्ड आज एक्सपायर हो गया, अमित ने पासवर्ड चेंज किया, वो जाके पुणे पुणे में एक सर्वर है एक्टिव डायरेक्टरी सर्वर, उसके डेटाबेस में सेव हो गया। कल सुबह अमित ट्रैवल टू बैंगलोर एंड उधर जाके लॉग इन कर रहा है, उस सर्वर पे अगर ये पासवर्ड उधर रिप्लिकेट नहीं हुआ, वहाँ पे पुराना ही पासवर्ड है, तो अगेन इट विल थ्रो एरर सेइंग योर पासवर्ड इज एक्सपायर्ड। वैसे तो होना नहीं चाहिए राइट सो कितने भी डोमेन कंट्रोलर्स हैं वो सब हर एक सेकेंड या हर एक 5 सेकेंड या 30 सेकेंड कुछ तो डिले रहेगा उसका, एग्जैक्टली मुझे इन डेप्थ ग्रैनुलर लेवल पे वो वैल्यूज याद नहीं है टाइमिंग वगैरह, बट हर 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 एक ट्रांसैक्शन जब भी उसका ये होता है क्या बोलते हैं पासवर्ड चेंज होता है, तो वो वैल्यू जितने भी डोमेन कंट्रोलर है वो यूज़र का जो रिकॉर्ड है वो रिकॉर्ड्स में जाके अपडेट करके रखता है। क्लियर? नाउ लेट्स क्रिएट वन मोर वीएम, सॉरी ओनली वन वीएम आई नीड। ओके अंडर दिस व्हाट आई विल डू, एडी डीसी एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन कंट्रोलर PNQ पुणे 01 बराबर ना, और एल्स SHAD षडगुनिया AD DC PNQ 01 ओके कहाँ पे है, पुणे में, ऐसे नाम के वास्ते नेमिंग कन्वेंशन है बाकी कुछ नहीं। सो 2019 बड़ा ही सर्वर रहने दो टेस्टिंग के लिए, नहीं तो बहुत दिक्कत होगा कन्फिगर करते वक्त। 2 CPU 8 GB, 8 GB की जगह 4 CPU 4 GB भी चल जाएगा, या नहीं तो रहने दो। लीव इट, वो चल जाएगा, ये डिफॉल्ट यूजर नेम पासवर्ड बिफोर क्रिएटिंग द डोमेन कंट्रोलर, पहले लोकल एडमिन का तो रहेगा ना, वैसे ही ये डिफॉल्ट यूजर है। RDP फाइन, डिस्क इज फाइन, एंड मैनेजमेंट वी नेट AD सबनेट ओके फाइन, डायग्नोस्टिक्स ऑफ रिव्यू एंड क्रिएट। Let it create. Once this is created, we'll log in inside and do some modifications and configure Active Directory, configure everything, and then connect with platform as a service. ये test करनी है मुझे. Okay, deploy होगा. 2-3 minute time लगेगा. I'll just pause this recording for 1 minute. I'll be back. I'll take some water and I'll be back in 1 or 2 minutes. Okay? Okay. बेटे को भी सिखा रहे हो क्या? अरे वो बहुत डिस्टर्ब कर रहे हैं। तुम अगर भूल गए तो वो बता देगा पापा यहीं पे ये कर, तो दिमाग साफ रहता ना।
I'm back. Let's resume. अभी तक नहीं हुआ ना, लेट्स वेट. Okay, go to resource. Take this IP. एक बार लॉगिन कर लेते पहले. कैंसिल, लेट मी लॉग इन वंस अगेन. अब ये एक बार ध्यान देना इस पे. इफ इट इज अ स्टैंड अलोन सर्वर यू विल जस्ट सी द नेम. वंस इट इज एडेड टू अ डोमेन और कन्वर्टेड इनटू अ डोमेन कंट्रोलर वेदर इट इज अ क्लाइंट और सर्वर. क्लाइंट और सर्वर मीन्स यू हैव अ एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन कंट्रोलर, ट्रीट दैट एज अ सर्वर. इफ यू एड यूर लैपटॉप टू अ डोमेन कंट्रोलर, okay, even if you log into your laptop remotely or you log into any other server, you will see fully qualified domain name here after adding to the domain. वो देखते हैं बाद में. फिलहाल ये देखो इतना ही है. बाद में यहाँ पे .shatgunya.co.in वो भी आना चाहिए नेक्स्ट टाइम जब लॉग इन करेंगे. ओके, सो यहाँ पे थोड़ा ट्वीकिंग करना पड़ेगा. यहाँ पे लिखा हुआ है ट्वीकिंग क्या है, ये देखिए. चेंज प्राइमरी डीएनएस एंड सेकेंडरी डीएनएस. व्हाई दिस इज रिक्वायर्ड आई विल टेल यू लेटर. क्रिएट वीएम, ये हो गया. वी आर डूइंग दिस स्टेप नाउ. जस्ट वेट फॉर 1 मिनट. या व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप? Go to PowerShell. IP config slash all. क्या IP आया? जो भी IP आया पहले copy कर ले सब कुछ. एक notepad ले लो. Paste it here. ये देखिए, ये रहा server का IP, subnet mask, gateway एंड डी एन एस सर्वर. कुछ तो अलग ही डी एन एस सर्वर आया, राइट? आई डोंट नो वॉट दिस डी एन एस इज, बट ये डी एन एस किस लिए यूज होता है? अब बाहर से जब सर्वर एक्सेस करते हो, बाहर से जब सर्वर एक्सेस करते हो ओवर द इंटरनेट, ओके, पब्लिक आई पी के थ्रू एक्सेस होता है ना, तो ये डी एन एस क्या करेगा? पब्लिक होस्ट नेम रिजोल्यूशन के लिए काम करता है. ओके, जस्ट टू मेक श्योर दिस डी एन एस वर्क्स फॉर पब्लिक, नॉट फॉर प्राइवेट यूसेज. रियल टाइम में इसका जरूरत भी नहीं है, ये आप इग्नोर कर सकते हो इफ यू आर डिप्लॉइंग समथिंग इन योर रियल टाइम. ओके, नाउ क्या करना है, मुझे थोड़ा ट्वीकिंग करना पड़ेगा. व्हाट ट्वीकिंग? आई विल शो यू. ncpa.cpl नेटवर्क सेटिंग्स में जाइए. ओके, प्रॉपर्टीज, गो टू IPv4. यहाँ पे देखिए IP सेटिंग्स कुछ नहीं है, जो भी है डायनेमिकली आया, राइट, DHCP के थ्रू. सो मुझे स्टैटिक आईपी सेट करने हैं. सेट अ स्टैटिक आईपी. कौन सा आईपी रखेंगे? सेम आईपी रखेंगे, जो आईपी है वही रखेंगे, बट स्टैटिक वैल्यूज, इट विल नेवर चेंज. 10.1.1.4 255.255.255.0 10.1.1.1 ये देखिए क्या होते हैं. 1.1.4 255.255.0 सबनेट एंड डिफॉल्ट गेटवे यही है.
राइट वन यहाँ पे प्रेफर डीएनएस अल्टरनेट डीएनएस, यहाँ पे थोड़ा नेम मेरा अंडरस्टैंडिंग में गड़बड़ या मेरा मुझे आदत हो गया प्राइमरी सेकेंडरी डीएनएस लिखना. ओके सो यहाँ पे थोड़ा ट्विकिंग करना पड़ेगा. कौन सा ट्विकिंग है? 10.1.1.4. ये क्या है? ये कौन सा आईपी है? खुद का सर्वर का ही आईपी दे रहा हूँ. बिकॉज वंस आई कन्वर्ट दिस सर्वर एज ए डोमेन कंट्रोलर, द सेम सर्वर विल ऑल्सो एक्ट एज ए डीएनएस सर्वर. इसलिए वहाँ खुद का ही सर्वर का आईपी रख देंगे. डीएनएस का क्या काम है? नेम रेजोल्यूशन. ओके ऑल्सो कौन सी आईपी है दूसरा? 168.63.63.129.16.129.16. ओके इफ आई क्लिक ओके एक बार डिस्कनेक्ट हो जाएगा पूरा सेशन, वापस रिकनेक्ट होगा. क्लिक ओके ये देखिए स्ट्रक हो गया. मिनिमाइज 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 वापस एक बार चेक करो. इट विल डिस्कनेक्ट एंड रिकनेक्ट. बस डिस्कनेक्टेड रिकनेक्टेड राइट. क्लोज इट. नाउ यू विल सी आईपी कॉन्फिग ऑल वंस अगेन. यहां पे देखो दो एंट्री आया हुआ है. ये देखिए यहाँ पे पहले डीएनएस में एक ही एंट्री था, अभी डीएनएस में दो एंट्री आया हुआ है. बस इतना ही मॉडिफाई करना था. ओके हो गया. जस्ट क्लोज. आई डोंट रिक्वायर दिस इंफॉर्मेशन. क्लोज क्लोज. नाउ सर्वर इज रेडी फॉर डोमेन कंट्रोलर सर्विस डिप्लॉयमेंट. कैसे डिप्लॉय करना है? गो टू ये पेज डिफॉल्टली खुलेगा, अगर नहीं है यहाँ पे आके सर्विस मैनेजर खोल लो. यहाँ पे एड रोल्स एंड फीचर्स, क्लिक ऑन एड रोल्स एंड फीचर्स. नेक्स्ट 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 सर्वर रोल्स में जाके सेकेंड रोल एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेस ये सेलेक्ट कर दो. दैट्स इट. और एक ही सेलेक्ट करना है. ओके उसके साथ साथ क्या है, क्या क्या फीचर आएगा वो सब वो खुद ही डिफॉल्ट सेलेक्ट हो जाता है. नो नीड टू सेलेक्ट एनी एडिशनल थिंग्स. नेक्स्ट एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेस, इट इज सेइंग यू कैन ऑल्सो सिंपली कनेक्ट टू एक्टिव डायरेक्टरी. आई नो इट वर्क्स बट आई विल डू इट लेटर. नेक्स्ट यस कन्फर्म इंस्टॉल. सो क्या कर रहा हूँ, इस सर्वर पे एक्टिव डायरेक्टरी का सर्विस एनेबल कर रहा हूँ. एनेबल करने के बाद उसको कन्फिगर भी करना पड़ता है. और कैसे कन्फिगर करना है वो बाद में देखते हैं. इट विल टेक फर्स्ट ऑफ ऑल टू इंस्टॉल द सर्विस इट विल टेक अराउंड 3 to 4 minutes. गाइस समझ में आ रहा है या लिटरली बोरिंग है? इसमें क्या है, नो थ्योरी. क्यों कर रहा है, क्या काम है, किस लिए, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ. सीधा डायरेक्ट लैब दिखा रहा हूँ ताकि एटलीस्ट हैंड्स ऑन दिखे. और कुछ इन डेप्थ आपको ये पॉइंट पे हाँ इसका क्या मीनिंग है, क्यों कर रहे हो, वो सब चीज़ें यू कैन गूगल इट. बिकॉज इट्स वेरी बिग टॉपिक. चाहे होते 10 दिन 12 दिन भी कर सकते हैं. ट्रेडिशनल एक्टिव डायरेक्टरी ट्रेनिंग इज ऑफ 5 days ऑफिशियल ट्रेनिंग. इसलिए मैं अपना 2 घंटे के क्लास में ज़्यादा कुछ उगाड़ेंगे नहीं, बट एटलीस्ट इफ यू हैव सम आइडिया ऑफ हाउ इट वर्क्स, हाउ इट विल बी कंट्रोल्ड, हाउ इट विल बी मैनेज्ड इन एनी कस्टमर एनवायरमेंट, दिस इज हाउ इट वर्क्स, दिस इज हाउ इट विल बी इंटीग्रेटेड विथ योर एज्योर. मेरा एम ये है कि ऑन प्रीमिस और एज्योर दोनों पे इंटीग्रेशन कैसे चलता है वही दिखाना है. ओके वो एज्योर कैसे, सॉरी एक्टिव डायरेक्टरी कैसे काम करता है, उसके अंदर क्या क्या सर्विसेस हैं, उसके अंदर क्या क्या रोल्स है, क्या क्या स्कीमा है, और हाउ द स्कीमा विल वर्क, हाउ फेल ओवर विल हैपन, और कुछ पासवर्ड एक्सपायर हो गया, स्टेल ऑब्जेक्ट आईडी डिलीट नहीं हो रहा है, कैसे ट्रबल शूट करेगा. आई एम नॉट गोइंग टू कवर एनी ऑफ दीज टॉपिक्स. ओके दैट्स ऑल कम्स अंडर एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट. नाउ
If you see, configured, installation is successful, done. Okay, यहाँ पे आ जाइए. ये देखो, some warning. You have to promote the server to a domain controller. Then only it will function. Okay, promote. अभी देखो क्या पूछ रहा है भाई. डोमेन कन्फिगर कर लो. एग्जिस्टिंग डोमेन नो. न्यू फॉरेस्ट एग्जिस्टिंग नहीं. सेकेंड ऑप्शन यू विल यूज. सेकेंड ऑप्शन वेन यू विल यूज. ओके वन सेकेंड, कहाँ पे है ये मेरा. हाँ, अगर एक बार ये क्रिएट हो गया इस सर्वर यूज करके. ऑन प्रीमाइज में भी एक सर्वर है, इसको यही डोमेन में ज्वाइन करना है. इस सर्वर को भी इसी डोमेन में ज्वाइन करना है. देन दूसरा सर्वर ऑन प्रीमाइज में बिल्ड करो. ओके, बिल्ड करके सेलेक्ट क्या हो गया. हाँ, फर्स्ट ऑप्शन एड अ न्यू डोमेन कंट्रोलर इनटू एग्जिस्टिंग डोमेन. डोमेन ऑलरेडी है, नया डोमेन कंट्रोलर बिठाना है, तब सेकेंड फर्स्ट ऑप्शन यूज करो. कौन सी कंडीशन में. व्हेन आई से दिस पार्ट व्हेन यू आर कॉन्फिगरिंग सेलेक्ट सेकेंड ऑप्शन इन अदर सर्विस. बाकी स्टेप्स सेम, अभी तक जितने भी स्टेप्स करने किया हमने वो करना पड़ेगा. उसके बाद ये चीजें. वन सेकेंड, यहाँ पे एग्जिस्टिंग डोमेन में नहीं डालना है मुझे. न्यू फॉरेस्ट क्रिएट करना है. न्यू फॉरेस्ट फॉरेस्ट मीन्स अभी तक है ही नहीं वैसा डोमेन मेरा ऑर्गेनाइजेशन में. sh-a-d-g-u-n-y-a.co.in ये गूगल गोडाडी में जाके मैंने खरीदा. अभी मैं इधर कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ. अगर वहाँ पे खरीदा या नहीं खरीदा ये डोमेन को कुछ रिलेशन नहीं है. यहाँ पे चाहे होते att.com भी दे दे वो ले लेगा. बट व्हेन इट व्हेन यू आर इंटीग्रेटिंग विद एज्योर, एज्योर वो इंटीग्रिटी चेक करता है सच में है क्या नहीं करके. ओके, डन. नेक्स्ट वो बताता हूँ कहाँ पे वो इंटीग्रिटी चेक होगा, वो दिखाता हूँ बाद में. अगर बाद में कभी भी एडी में कुछ प्रॉब्लम आया ट्रबल शूट करने के लिए ये पासवर्ड है. डायरेक्टरी सर्विसेज कुछ खराब हो गया रिस्टोर करना है तो ये पासवर्ड देना पड़ेगा. नेक्स्ट, डीएनएस डेलीगेशंस. कंपनी में 10 से ज़्यादा डोमेन कंट्रोलर रहता है करके बोला, उसमें से कोई भी एक टास्क किसी को डेलीगेट करना है डीएनएस सर्विस एक स्पेसिफिक सर्वर को डेलीगेट कर सकते हो. यहाँ मेरे पास एक ही है. आई डोंट रिक्वायर एनी डेलीगेशंस एज ऑफ नाउ. नेक्स्ट, दैट विल ऑटोमेटिकली डिस्कवर द नेट पास नेम. आ गया. नेक्स्ट, एक्टिव डायरेक्टरी का कंपोनेंट्स, डेटाबेस, ट्रांजैक्शंस, लॉग्स, एवरीथिंग विल बी सेव्ड अंडर दिस लोकेशन ऑन दिस सर्वर इटसेल्फ. नेक्स्ट, फाइन, प्रीरिक्विजिट्स. लेट इट वेरीफाई ऑल द प्रीरिक्विजिट्स आर मैचिंग. फाइन, कुछ वार्निंग्स हैं, डेलीगेशन नहीं किया, 2019 सर्वर है ये वो. ठीक है, कोई बात नहीं. इंस्टॉल. ओके, डन. सो इट विल टेक अराउंड 5 to 10 minutes. लेट इट कंप्लीट. इट विल डिप्लॉय डोमेन सर्विसेस एवरीथिंग एंड कन्फिगर द डोमेन एंड सक्सेस. वंस सक्सेसफुली कन्फिगरेशन इज डन, या खुद ही ऑटोमेटिकली रीबूट हो जाएगा सर्वर. ठीक है, आई सिंपली मिनिमाइज दिस. आई डोंट वॉन्ट टू सी. ये गायब हो जाएगा यहाँ से, तब देखेंगे. वो खुद ही कन्फिगर हो जाएगा, अपने आप रीबूट हो जाएगा. ठीक है, नाउ लेट्स गो बैक टू लिटिल डिस्कशन वंस अगेन. कमिंग टू एज्योर पोर्टल साइड, व्हाट इज द फर्स्ट कंपोनेंट.
उसके नीचे क्या रहेगा भाई, बोल दो। रिसोर्स ग्रुप, बिजनेस यूनिट वन, रिसोर्स ग्रुप वन, ओके, बिजनेस यूनिट टू, रिसोर्स ग्रुप टू, एंड सो ऑन। यू कैन क्रिएट मल्टीपल रिसोर्स ग्रुप्स। विद इन द रिसोर्स ग्रुप क्या क्या रहेगा? इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस यू कैन डिप्लॉय इट, राइट? सो सिस्टम एडमिन्स रहते हैं, राइट, टू मैनेज योर सिस्टम्स। प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस you can use it, right, these components, DBs. So DBA admins are there, and serverless compute components are there, okay, and OB are there company mein, right, in sab ko control dekhne ke liye do you agree or not for these things? SAP ne likhenge, in sab ko manage karne ke liye or not? Yeah. ये हायरार्की समझ में आ रहा है कि मैं क्या लिख रहा हूँ? किसको कौन सा परमिशन कहाँ पे देना है, ये मुझे कहना था। सर समझ में आ रहा है? सो यहाँ पे किसको देंगे परमिशन? सब्सक्रिप्शन लेवल पे किसको देंगे परमिशन? पोर्टल में किसको देंगे? ओनर और हेड, राइट, वहां पे ही विल कंट्रोल द ओरिजिनल पोर्टल, ओके, पोर्टल में फुल राइट्स इसके पास ही रहेगा। सब्सक्रिप्शन लेवल पे किसको रहेगा? बिल्डिंग एंड मटेरियल्स, उसके नीचे जो स्टाफ रहेगा वो क्या करता है, कितना बिल आ रहा है, कौन किसके कारण, एनालाइज करेगा, क्यों, कैसे मिनिमाइज करना है बिलिंग, हाउ टू ऑप्टिमाइज द बिलिंग, ये सारी चीज़ें सब्सक्रिप्शन वाले पे आते हैं ना बिल। भले नीचे कितने भी लोग काम कर रहे, तो कितना डेवलपमेंट, कितना टेस्टिंग, प्रोडक्शन, जितने भी बिजनेस रन करने, तो नीचे लेवल पे, बट सब्सक्रिप्शन लेवल पे आपको महीने में बिल आता है, राइट? सो वो बिल देखने का परमिशंस इस लेवल पे कंट्रोल होगा। डू यू एग्री विद दिस? हेलो, यस सर। ओके, नाउ आई हैव वन बिजनेस यूनिट, आई विल क्रिएट वन रिसोर्स ग्रुप फॉर दैट पर्टिकुलर बिजनेस यूनिट, एंड इनसाइड द बिजनेस यूनिट यू कैन डिप्लॉय एनीथिंग यू वांट। एजर में 200 कंपोनेंट है, हर एक कंपोनेंट आप डिप्लॉय कर सकते हो रिसोर्स ग्रुप के अंदर, बट ये रिसोर्स ग्रुप का ओनरशिप एक बंदे को देंगे, भाई ये तेरा जिम्मेदारी है, इसके अंदर जो कुछ हो रहा है यू आर रेस्पॉन्सिबल, ठीक है? नाउ हिज ड्यूटी इज मैनेजिंग ऑल दिस, भले इधर एक लीड रहेगा, इधर एक लीड रहेगा, इधर एक लीड रहेगा, वट एवर, डजंट मैटर, राइट? हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब हायरार्की बता रहा हूँ हाइपोथेटिकल में, ऐसे नहीं कि ऐसे ही चलेगा, राइट? सो
10 एम्प्लॉय है, 3 एम्प्लॉय है, 15 लोग हैं, दो तीन लोग हैं, तीन शिफ्ट में, बिल्डिंग टीम इधर कोई है नहीं क्योंकि बिल्डिंग यहाँ पे मैनेज हो रहा है. क्लियर? सो इन 10 लोगों को एक ग्रुप बना सकता हूँ क्या मैं, यूजर ग्रुप एडी में? ये तीनों को एक ग्रुप बना सकता हूँ क्या? ये 15 लोगों को एक ग्रुप बना सकता हूँ ना? ये तीन लोगों को एक ग्रुप बना सकता हूँ ना? एक एक ग्रुप को स्पेसिफिक कंपोनेंट में मैं परमिशन देते चाहूँगा. कौन देगा ये परमिशंस? ही विल. इसको परमिशन कौन देगा? इधर से कोई तो देगा. इसको परमिशन कौन देगा? ये देगा. ये बंदा इधर नीचे एक मान लो ऑफशोर मैनेजर, ओके, और एक टीम है यहाँ पे, सेम स्ट्रक्चर, यहाँ पे भी बड़ा स्ट्रक्चर रहेगा. इसको ये ओनर है इधर, एग्री और डिसएग्री? इफ यू लुक एट, सर्वर गायब हो गया यहाँ से, ये ओनर है, राइट? सो ये बंदा इस रिसोर्स ग्रुप के अंदर जो जो रिसोर्सेस है वो सब देख सकता है और कंट्रोल कर सकता है या डिलीट कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है, ऐड कर सकता है और परमिशंस दे सकता है नीचे लोगों को. बट ही कैन नेवर सी यहाँ पे क्या चल रहा है, ही कैन नेवर सी कितना बिल आ रहा है. यू गॉट इट व्हाट आई एम सेइंग? द लेवल ऑफ कंट्रोल्स इन एज़्योर यूजिंग एक्टिव डायरेक्टरी. नाउ ये सारे चीजें एक एक रूफ में कैसे लेके आते हैं? हाउ यू विल गेट एवरीथिंग अंडर वन रूफ? बाय यूजिंग रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल. ओके, रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल में क्या रहेगा? एज्योर में मान लो 200 प्लस रोल्स हैं बाय डिफॉल्ट. नो, इफ यू हैव अ प्रीमियम सब्सक्रिप्शन इन एज्योर Active Directory, you can create your own as well. इसके अलावा, okay? Now, कौन सी role, किस level पे, किसको देना है, that is decided and documented for each and every organization. Do you agree on it? Yeah. Okay. Now, इसका एक AD group रहेगा, one. इस लेवल पे एक एडी ग्रुप रहेगा, टू इस लेवल पे एक एडी ग्रुप रहेगा, थ्री इस लेवल पे एक एडी ग्रुप रहेगा, फोर फाइव सिक्स सेवन एट एंड सो ऑन 10,000. मान लो 10,000 ग्रुप है फॉर 1,00,000 एम्प्लॉय और मे बी मेनी, आई डोंट नो, बेस्ड ऑन द ऑर्गेनाइजेशन साइज एंड स्ट्रक्चर. ठीक है, कौन सी ग्रुप को कौन सा परमिशन कहाँ पे देना है, इट्स ऑल डिफाइंड एट रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल एंड रोल्स आर ऑलरेडी डिफाइंड इन एज्योर, ग्रुप्स आर ऑलरेडी डिफाइंड इन योर ऑन प्रीमाइज एक्टिव डायरेक्टरी एंड हाउ यू कैन गिव द परमिशंस इनसाइड दिस टेबल विल सी इन सम टाइम. यू गॉट इट व्हाट आई एम सेइंग? सो ट्रीट दिस एज माई अकाउंट, इट इज ऑलरेडी देयर Maganti, जो भी अकाउंट है मेरा लॉग्ड इन वो ऑलरेडी है, सो दिस इज आउट ऑफ स्कोप फॉर नाउ. यहाँ पे और कुछ कॉम्पोनेंट्स को कैसे परमिशन देना है दैट आई विल शो यू. डन, लेट्स डू इट. सो सर्वर इज रिफ्रेश, सर्वर इज रनिंग, कॉपी द आईपी, same IP, right? 82.0, fine. Now you have to log in with, if you give the same username and password, see, change ho gaya, I told you, right? Yeah. Yes. Done. Done. Now you logged in.
how to check it, note down ncpa.cpl. Sorry, dsa.msc domain services. Okay, meanwhile, just open up this. Okay, aage. Now, yahan pe properties mein jaake dekhiye. This is the server name, this is the fully qualified domain name, and this is the domain. Currently, the machine is running on. Right? How to check? This is the Active Directory services. This is my domain under this. If you have 1 lakh laptops, computers, isme jaake ab ek ye bana sakte ho. Yahan pe you can create new shared folder. Okay, the shared folder, new. PNQ, not the share folder, it's fine. Group? No, groups are like, only new organization unit. Sorry, I completely forgot. Organization unit under computers, new. नहीं है ना, ठीक है, रूट लेवल पे जाइए, यहाँ पे न्यू ऑर्गेनाइजेशन यूनिट, ओके, पीएनक्यू पुणे, ओके, इसके नीचे न्यू कंप्यूटर, पीएनक्यू लैपटॉप वन, लैपटॉप पीएनक्यू Amit laptop dot isme Amit laptop 01 karke deta hu. Okay, so computer is created. Is a 1 lakh computer right? Yeah, floor mein 500 लोग हैं, 500 कंप्यूटर्स यहाँ पे एडेड रहेगा, ऐसे हर एक लैपटॉप आईडी इस पे इधर दिखेगा. ओके, डेटा सेंटर में सर्वर्स है, इसके नीचे यहाँ पे और एक ऑर्गेनाइजेशन यूनिट क्रिएट करता हूँ. ओके, यूएसए अंडरस्कोर डीसी, इधर यूएसए में जितने भी सर्वर है वो सब यहाँ पे रहेगा. इसके अंदर आप यूजर्स भी बना सकते हो. यूजर्स, ओके, इसके अंदर, सॉरी, इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन यूनिट कंप्यूटर्स Windows servers. Okay, Windows servers अब उसमें ऐड करना पड़ता है. Organization unit Linux servers. Okay, उसके अंदर server ILOS. ILO पता है ना आपको? ILOS. क्या ILOS पता नहीं? ILOS मतलब एक सर्वर है, उसका मैनेजमेंट कंसोल रहेगा हर एक सर्वर का अलग से, और सारे ILOS इस पे अंदर कॉन्फ़िगर रहेगा. डेटा सेंटर में कौन कौन सा यूजर है यहाँ पे रहेगा, और कितने विंडोज सर्वर है ये सब इसमें दिखेगा. लिनक्स सर्वर सारे इसमें दिखेगा. विंडोज, लिनक्स या वीएमवेयर, स्टोरेज, जो कुछ है वो सबको एक्सेस करने का रिमोट एक्सेस इस पे दिखेगा. ऐसा यू कैन क्रिएट आर्किटेक्चर लाइक दिस. दिस इज यूएसए डीसी पीएनक्यू. यू कैन रीनेम दिस. ओके,
देखिए अंडरस्कोर ऑफिस 201 यू कैन क्रिएट लाइक दिस. यू कैन क्रिएट ऑर्गेनाइजेशन यूनिट्स. ओके AUS अंडरस्कोर ऑफिस 2016-8 सीरीज अंडर वन डोमेन कंट्रोलर. ओके नाउ डोमेन कंट्रोलर के अंदर जाओ एक ही सर्वर दिख रहा है. माई फर्स्ट साइट नेम इसके अंदर पी एन क्यू यूएस रहेगा तो यूएस सर्वर सारे डोमेन कंट्रोलर इसके अंदर इधर ही दिखेगा. राइट फाइन नाउ यूजर्स में जाइए. दिज आर डिफॉल्ट ग्रुप्स एंड यूजर्स एक ही यूजर है डिफॉल्ट क्रिएट हुआ है बिल्ट इन यूजर. नाउ आई नीड टू क्रिएट अ यूजर्स एंड ग्रुप्स. न्यू ग्रुप बिल्डिंग टीम. राइट उसके बाद न्यू ग्रुप US management group offshore management group sys admins another group level 1 techs okay aise groups banaya. Now I'll create users too. user 1 okay yep. monitor isko naming convention kya dega amit ओके नाउ नेक्स्ट फिनिश. अमित करके यूजर बनाया एंड देन यूजर जय फाइन फिनिश एंड देन user saif I'm just removing the password in next logon because I don't want to test anything. Let me create one more user. Now, चार यूजर है किसको EOS management उसके अंदर जाके अमित का उस ग्रुप में डाल दो. सिस्टम admins श्रीनिवास को सिस्टम admin ग्रुप में डाल दिया और ऑफशोर बिल्डिंग टीम ऑफशोर मैनेजमेंट एंड राइट एंड सो ऑन. जितने भी ग्रुप बनते रहेगा और यूजर्स ऐड होते रहेंगे और ये मॉडिफाई होते रहेगा हमेशा. राइट दिस इज माय ऑन प्रीमिस सेटअप. इमेजिन दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक. मुझे ये यूजर्स ग्रुप्स ये सारे यहाँ पे बार बार मैन्युअली नहीं क्रिएट करना है. कहाँ पे एजोर में आके यहाँ पे मेरा स्टार्टअप नहीं है हमेशा ये सब चीज़ें मैन्युअली इधर करते बैठने के लिए. सो एक बार एम्प्लॉय ऑनबोर्ड हो गया
यहाँ पे है, यहाँ पे भी हम मैन्युअली क्रिएट नहीं करेंगे एम्प्लॉय ऑनबोर्डिंग टाइम पे, कुछ तो कंपनी के एक पोर्टल रहेगा, उसमें जाके मैनेजर रिक्वेस्ट सबमिट करेगा हिज ऑनबोर्डिंग डिटेल्स, दिस इज द नेम, फुल नेम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, एंड एज पर कंपनी स्टैंडर्ड दिस इज द यूजर नेम आई एम रिक्वेस्टिंग, सबमिट, ओके. देन आफ्टर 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 लाइक वन डे और विद इन अ 24 आवर्स manager will get an email saying user has been created, this is the username and this is the temporary password, and mailbox also created, Skype account has been created, a SharePoint access has been given, and user is added into offshore management team group or offshore admin team group, whatever the requested. Template रहेगा ना manager submit करते वक्त request, so वो सारे चीजें backend में create हो जाएगा अपने आप, and he, manager will get the email by the end of the day and he will share with the new employee. यही चीज होता है ना बैकएंड में. ओके, नाउ एज्योर के अंदर भी मुझे वो यूजर को बार बार मैन्युअली नहीं क्रिएट करना, एक बार ऑन प्रीमाइज में क्रिएट हो गया वही यूजर एज्योर पोर्टल में भी मुझे दिखना चाहिए. उसके लिए मुझे इंटीग्रेशन का जरूरत है ये पिक्चर के हिसाब से. कौन सी पिक्चर है ये? नहीं, यस, ये पिक्चर के हिसाब से. AD connect का जरूरत है to integrate my on-premise or Azure AD with platform as a service component Active Directory. Okay, ये कैसे करना है वो देखते हैं. Now let's go to server, open Google. इससे पहले server manager, local server. లోకల్ సర్వర్ వన్ సెకండ్. హలో, క్లాస్లో ఉన్నానండి, ఇంకా కావలేదు, అయిపోయినది చేస్తానా, ఇంకో గంట. సెట్టింగ్స్ ఆఫ్, డన్. ఉస్కే బాద్ ఐ సెట్టింగ్స్, ఓకే డన్. గూగుల్ క్యా ఇతనా స్లో చల్ రా, ఫైన్. అయ్యా, पहले क्लोज कर दो इसको, इसको भी क्लोज कर रहा हूँ. हो गया ना यूजर्स क्रिएशन. एकदम लंबा क्लास है, थोड़ा बोरिंग भी रहेगा, थोड़ा इंटरेस्टिंग भी रहेगा. आप कॉन्सेंट्रेट कर लो प्लीज. ओके, इसमें एज्योर एडी कनेक्ट डाउनलोड, डाउनलोड एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी कनेक्टर यही है. ओके, डाउनलोड कर दो, सेव इट. क्यों सेव इट? कंप्लीट. ओके, डाउनलोडेड, क्लोज. लेट्स सी डाउनलोड्स. देखो पार्शियली सेव हुआ, पहले नहीं हुआ था, फाइन. इंस्टॉल एडी कनेक्ट किया गया, ब्रिज बिटवीन यूअर ऑन प्रीमिस एंड एज्योर प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस. ये दोनों को कनेक्ट करके सिंक करने के लिए काम करेगा. वो सिंक कैसे करेगा? ये खुद ही एक डेटाबेस बना के बैठेगा, जहाँ पे ऑन प्रीमाइज में जो भी चेंजेस होगा पहले ये इसके पास रखेगा और वो भी उधर सिंक करेगा एक्टिव डायरेक्टरी एजोर में जाके. ओके, अगर कोई यूजर डिलीट हो गया कहाँ पे, ऑन प्रीमाइज में, सो उसको सिंक करके और एजोर में भी वो यूजर को डिलीट कर देगा, या यूजर का पासवर्ड एक्सपायर हो गया ऑन प्रीमाइज एक्टिव डायरेक्टरी में. कनेक्टर क्या करेगा? उस कनेक्टर एक्टिव डायरेक्टरी, सॉरी, सिंक करेगा विद पोर्टल में, पोर्टल में एजोर एक्टिव डायरेक्टरी जो जो सर्विस है उधर वो यूजर का पासवर्ड सिंक करके रखेगा. क्लोज इट. नाउ हैज बीन इंस्टॉल्ड एंड रेडी टू कॉन्फ़िगर. आई विल से यस, आई एग्री, कंटिन्यू. मैनुअल सेटिंग्स यू कैन डू इट, नो. आई विल से एक्सप्रेस सेटिंग्स, कॉन्फ़िगर सिंक्रोनाइजेशन आइडेंटिटीज फॉर द करंट एडी फॉरेस्ट, ऑटोमेटिकली डिटेक्ट किया है, फाइन. यूजर एक्सप्रेस सेटिंग्स,
नाउ कनेक्ट विथ एजोर एडी, ये बोल रहा है कि एजोर एडी में कनेक्ट कर दो. कैसे कनेक्ट करना है? तो पहले इधर एक मैन्युअली एक यूज़र बनाना पड़ेगा मुझे यहाँ पे. ओके, हु इज़ रेस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीज थिंग्स इन द डायरेक्टरी. ये यूज़र के क्या काम है? सिंक करने का काम ही करेगा, बाकी कुछ काम नहीं करेगा. काइंड ऑफ सर्विस अकाउंट. ओके, कहाँ पे? एजोर एक्टिव डायरेक्टरी में. गो टू एजोर एक्टिव डायरेक्टरी, यूजर्स नहीं है, सो न्यू यूजर, क्रिएट अ यूजर. नहीं, इस डोमेन में. यस, इस डोमेन में सर्विस SVC, सर्विस अकाउंट अंडरस्कोर सिंक और AD सिंक और ग्रैंड कुछ याद रख, कुछ तो होना चाहिए ना मीनिंगफुल. सो अजोर AD सिंक, अजोर AD सिंक. लेट मी क्रिएट माई ओन पासवर्ड, वेलकम एट द रेट 123. ओके, ना इसका जॉब रोल वगैरह कुछ नहीं है, जस्ट क्रिएट द यूजर. क्या है एजूर करके आया इधर यूजर, SVC अकाउंट अंडरस्कोर AD सिंक सो एंड सो. ये इसका ये देखो डिफरेंस, दिस इज एजूर एक्टिव डायरेक्टरी यूजर. इसको कुछ तो परमिशन देना चाहिए, सिर्फ यूजर ही क्रिएट किया, हमें कुछ रोल असाइन नहीं किया. क्योंकि यूजर को पोर्टल में कुछ करना है तो कोई तो परमिशन चाहिए ना रोल बेस्ड एक्सेस के हिसाब से. सो ऐड रोल्स. ओके, जस्ट ऐड अ रोल, रोल असाइन, ऐड असाइनमेंट्स. कौन सी रोल असाइन करना है इसको? ग्लोबल, ग्लोबल करके सर्च करो. एडमिनिस्ट्रेटर कैन मैनेज ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ एजोर एडी एंड माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज दैट यूज एडी आइडेंटिटीज. ये उसको देना पड़ेगा. डन. डन. नाउ अगर नहीं है, लेट मी डिलीट इट. अगर नहीं दिया तो वो भी मुझे एरर देना पड़ेगा ना, रिमूव असाइनमेंट्स. राइट, सो यूजर है कौन सा? SVC अकाउंट अंडरस्कोर AD सिंक एट .co.in वेलकम एट द रेट 123. पासवर्ड इज एक्सपायर्ड, अपडेट द पासवर्ड एंड ट्राई अगेन. मैंने जब उधर पासवर्ड सेट किया तो पहली बार लॉग इन करके चेंज करना पड़ेगा. मुझे क्या करना है, वापस दूसरा ब्राउजर में जाओ, साइन इन विद डिफरेंट यूजर. वो यूजर नाम भी याद रखना बहुत मुश्किल है. लेट मी साइन आउट एंड फॉरगेट, साइन आउट एंड फॉरगेट. इन सबको याद रख के क्या करेंगे? फॉरगेट, फॉरगेट, फॉरगेट. नाउ क्या था? SVC अकाउंट अंडरस्कोर AD सिंक एट, ये पूरा देना पड़ेगा. ओके, राइट. अगर वैसा कुछ यूजर ही नहीं है तो इट विल ऑटोमेटिकली गिव एरर, वहां पे एरर दे देगा. राइट, 123. मुझे पासवर्ड चेंज करने के लिए पूछना चाहिए. यस, राइट, विल चेंज पासवर्ड. लॉगिन तो हो गया बट वो कुछ नहीं कर सकता है लॉगिन करके, क्योंकि उसको कुछ परमिशन ही दिया नहीं ना अभी तक. मैं मे बी लेटर. ठीक है, लॉगिन हो गया. सी, नो सच डायरेक्टरी, नथिंग. डिफॉल्ट डायरेक्टरी पे लॉगिन हो गया. एज़्योर इज द यूजर नेम. ओके,
Okay, now minimize, come to remote, next, go back, use Express settings, SVC account underscore AD sync at change the password. No. Ye dekho. Please provide the Azure AD credentials of global administrator. Global administrator jisko hai permission, wahi user isko de de baba idhar. Now go back. Add assignment. Okay. Global administrator isko hi permission de diya. Now again previous Express settings. SVC account underscore AD sync at dekh abhi le liya. Thus it is successfully connected to Azure Active Directory in my portal. Now इस ये भी जो भी सर्वर है ये भी ऑन प्रीमिस सर्वर है. मान लो यहाँ पे भी एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेज को एक्सेस करना है तो इधर भी एक यूजर चाहिए. DSA.msc में यहाँ पे भी कोई तो एक यूजर चाहिए ताकि वो AD कनेक्ट इसके साथ कनेक्ट करके इधर जितने भी यूजर्स है कहाँ पे यूजर्स है यूजर्स है ये सारे यूजर्स को उधर सिंक करने के लिए इन इन सब के अंदर कोई तो एक यूजर चाहिए इसको भी विथ हाईएस्ट परमिशंस. सो क्या करेंगे पहले एक यूजर ग्लोबल एडमिन वो नहीं कर सकता क्या यस क्योंकि सारे यूजर्स का जो चेंजेस है वो कलेक्ट करके मॉडिफाई करना है. मतलब इन शॉर्ट बैक एंड में अब जो भी मॉडिफाई कर रहे हो पासवर्ड मुझे मुझे पिक करके उधर सिंक करना है. तो मुझे तो आपका यूजर का जो डेटा है वो एक्सेस करने का परमिशन होना चाहिए. देन दैट दैट शुड बी एलिवेटेड एक्सेस राइट. बट एवरी पासवर्ड इज इन एनक्रिप्टेड फॉर्म. आई कैन नॉट ओनली आई कैन नॉट रीड द पासवर्ड आई कैन नॉट रीड द चेंजेस. आप क्या कर रहे हो मुझे कुछ पता नहीं. जस्ट मैं मुझे हाईएस्ट परमिशन चाहिए वो ऑब्जेक्ट्स रीड करके उधर भेजने के लिए. नहीं मेरा क्वेश्चन था आपने अभी एक ग्लोबल एडमिनिस्ट्रेटर रोल क्रिएट करके कनेक्ट किया है ना तो वही यूजर नहीं कर सकते क्या बोलो दोनों काम. नहीं नहीं दोनों काम नहीं है समझो एक मिनट सॉरी ये अलग है. ये दुनिया अलग है. ये दुनिया में ये बंदा रेस्पॉन्सिबल है. ये दुनिया अलग है राइट. इमेजिन दिस इज शिवसेना दिस इज NCP. इन दोनों को कैसे जोड़ोगे. हाँ इधर भी कोई तो मेंबर चाहिए इधर भी कोई तो मेंबर चाहिए मीडिएटर्स ठीक है. यहाँ पे जो सबको संभाले यहाँ सबको संभाले. गॉट इट. एडी कनेक्ट जो है ये मीडियम है बस. पहले यहाँ एक बंदे को उठाया मैंने भाई ये तेरा काम है. इधर भी एक बंदे को मुझे अलर्ट करना भाई भाई तू ये काम कर ले. तो इस बंदे को अभी क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे. समझा क्लियर. So, another user, on-prem sync, on-prem sync user, got it? Yeah. No. इसको भी परमिशन चाहिए ना. क्या क्या परमिशन चाहिए. एंटरप्राइज एडमिन्स में ऐड कर देंगे इस यूजर को. ओके ऑन प्रेम सिंक नाउ
डोमेन एडमिन्स में भी ऐड करेंगे। डन। नाउ गो टू एजर एक्टिव ऑन प्रेम सिंक एट सेम डोमेन। ओके अभी ये तो दे रहा हो, इसका इंटीग्रिटी कैसे चेक करेगा? हाँ सच में डोमेन है क्या नहीं, वेरीफाई किया क्या नहीं, क्योंकि नाउ मेरा ऑन प्रीमेज है वो आइसोलेटेड है, इंटरनेट पे कभी गया नहीं ऑन प्रीमेज वाला। नाउ एजर एक्टिव डायरेक्टरी क्या है, इंटरनेट पे चल रहा है। यहाँ पे मैंने क्या किया है, कस्टम डोमेन्स में जाके, कहाँ पे है भाई, कस्टम डोमेन्स, या कस्टम डोमेन्स में जाके वेरीफाई किया हो, राइट, वेरीफाइड। सो इफ आई एम ट्राइंग टू कनेक्ट माई ऑन प्रीमाइस, वो वेरीफिकेशन री वेरीफाई होता है, बराबर है क्या नहीं, सच में है क्या नहीं, अगर नहीं है तो फोकट में यूज़ कर रहे हो क्या ये डोमेन, दुनिया में और कोई यूज नहीं कर सकता है, पेटेंट्स किसी के नाम पे है, राइट। सो नेक्स्ट, नाउ इट इज कनेक्टेड, ओके स्टार्ट सिंक्रनाइजिंग, इंस्टॉल, ये क्या कर रहा है, इट इज नाउ क्रिएटिंग खुद का कुछ डेटाबेस बना के रख रहा है, ताकि इधर से उधर कुछ डेटा सिंक करना है, पहले इसको तो जानना चाहिए एडी कनेक्ट को, हाँ मैं क्या कर रहा हूँ, वो खुद को इंटीग्रेशन के लिए वो खुद ही एक डेटाबेस बना रहा है विद इन द सर्वर इटसेल्फ। Now, creating a synchronization service, let's wait for 1 or 2 minutes. Okay, so यहाँ पे groups में देखो, these are the different US management, ये सब दूसरा class में जब बताया था तब है, ये ignore कर दो, और यहाँ पे users में भी आपका नाम नहीं रहेगा, अमित जय या सैफ, मेरा नाम कहीं पर रहेगा। सो ये सारे देखो, एक ही षटगुनिया, दो षटगुनिया, बाकी सब कुछ तो अजीब ही नाम है, राइट, इग्नोर ऑल दीज थिंग्स। अभी वापस सिंक होने के बाद हमारा जो ऑन प्रीमाइज वाला जो यूजर्स है @shatgunia.co.in, यहाँ पे मुझे दिखना चाहिए, यहाँ पे यूजर्स आना चाहिए, यहाँ पे ग्रुप्स आना चाहिए, क्लियर। यहाँ पे ये ग्रुप्स जो है, ये ऑब्जेक्ट आईडीज, इग्नोर देम, ओके आई विल गेट सम न्यू, एंड दे आल्सो हैव राइट ऑब्जेक्ट आईडीज, नया कुछ ऑब्जेक्ट आईडीज आएगा यहाँ पे, देखते हैं। नाउ यू विल सी कॉन्फिगर सो ऑन, सो उसके साथ कनेक्ट कर रहा है मेरा एज्योर एक्टिव डायरेक्टरी। Updating, synchronizing roles, configure, abhi domain, updating, synchronizing roles for this particular domain, right? Fine. Just wait for a few more minutes. Now done. Okay. So exit. हो गया सिंक, सिंकिंग इज डन। नाउ यहाँ पे आके जस्ट रिफ्रेश इट, यू विल सी सम मोर एंट्रीज, थोड़ा टाइम लगेगा, वेट फॉर सम टाइम। अमित, ये नहीं, सॉरी, जस्ट रिफ्रेश,
गॉश इतना टाइम लग रहा है. ये देखिए आ गया होगा. अमित आया? अमित, जय एंड सैफ एंड श्रीनिवास. इवन ऑन प्रीमाइज भी आएगा ना? ऑन प्रीमाइज डायरेक्ट वही उधर का ही इधर आएगा. उधर का इधर सिंक होना चाहिए ना. यहाँ पे मैन्युअली क्रिएट करने की जरूरत नहीं है एजुर में. वहां पे जो भी यूजर है अपने आप इधर सिंक करना चाहिए वही अपना ई में. यहाँ पे भी देखो डायरेक्टरीज अपने आप आ जाएगा. ऑफशोर मैनेजमेंट दो दो आया. ओके पुराना क्लास वाला एक एंट्री है, आपका एक एंट्री है. वैसा सिस एडमिन्स बिल्डिंग टीम ऐसे बहुत सारे. नाउ हाउ टू असाइन रोल्स. यूजर्स तो आ गए तो अभी रोल्स कैसे असाइन करना है. अभी रोल्स कैसे असाइन करना है. गो टू कॉस्ट एंड बिलिंग. यहाँ पे बिलिंग टीम में किसको दिया मैंने. बिलिंग टीम इज कैपिटल बिलिंग टीम, याद रखो कैपिटल बिलिंग टीम. और किसको, जय को बिलिंग टीम का एक्सेस दिया. सो बिलिंग कौन देख सकता है, पे एज यू गो में जाइए. आईएएम रोल एड रोल असाइनमेंट. यहाँ पे कॉस्ट मैनेजमेंट कंट्रीब्यूटर. कॉस्ट मैनेजमेंट कंट्रीब्यूटर वो क्या काम करेगा उसको ही पता है राइट. मुझे तो पता नहीं वो एग्जैक्टली क्या करता है. यहाँ पे बिल्डिंग टीम, दो बिल्डिंग टीम आया. पुराना जो क्लास का वो छोड़ दो, नीचे और एक आया कैपिटल में, ये सेलेक्ट कर दो. इस ग्रुप को दे रहा हूँ, इस ग्रुप में 10 लोग हैं. वो 10 लोग लॉगिन करेगा तो उनको एक ही परमिशन मिलेगा, बिल्डिंग मैनेजमेंट कंट्रीब्यूटर. सेव इट. कहाँ पे दिया हो, सब्सक्रिप्शन लेवल पे. गो टू माय पिक्चर, अनदर पिक्चर आई हैव ड्रॉन. यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेवल पे दिस वन राइट, आई एम टॉकिंग अबाउट सेकंड. दिस वन बिलिंग टीम का, बिलिंग टीम करके एडी ग्रुप है. और रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल में एक रोल मिला है मुझे जिसको मैं ए लेवल पे एक्सेस दिया हूँ. ओके नाउ कम टू हियर, जस्ट स्विच यूजर. ओके नाउ एट राइट ले लिया. अगर यूजर नहीं रहता है तो इट वॉन्ट एक्सेप्ट. चाहते वी कैन ट्राई इट आउट. जय वन नहीं, नो सच यूजर. ओके क्या पासवर्ड रखा मैंने. फोर जे एम एम राइट नहीं है क्योंकि उसके अलग से लाइसेंस लगेगा. वो साइड में रख दो. वो अगर रीसेट करना है तो भी मेल बॉक्स में जाएगा. वो मेल बॉक्स है ही नहीं, हमने मेल बॉक्स क्रिएट ही नहीं किया ना. ओके सो दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी. नाउ व्हाट इज द पासवर्ड आई सेट. यहाँ पे जय, वेयर इज मिस्टर जय. उसको पासवर्ड रीसेट पासवर्ड. नाउ अनलॉक यूजर.
right? So sync service. Sync service. सिंक सर्विस को एक बार वापस अपडेट कर रहा हूँ ताकि पासवर्ड सुधर अपडेट हो जाएगा. क्लोज कैंसिल. ओके क्लोज रन. फुल सिंक्रोनाइजेशन रन कर दो. रनिंग एक बार पूरा सिंक कर दो. ओके नाउ लेट्स ट्राई वंस अगेन. अगर ये देखिए साइन आउट. डॉट इन. नहीं हो रहा. ठीक है और किसी का ट्राई करते हैं. और किसी का नहीं हुआ देन देयर इज अ सम इश्यू इन सिंकिंग. कभी कभी नहीं. हाँ किसी का नहीं हुआ दैट मीन्स पासवर्ड सिंक नहीं हुआ. सिंकिंग इश्यू है. सिंकिंग इश्यू. एक अपडेट हुआ अनचेंज्ड. बराबर है. फिर क्यों प्रॉब्लम हो रहा है. लेट मी क्लोज दिस आउट. गो टू IAM Azure Active Directory. And the difficult part is for those users, you cannot reset a password from here. Let's say Jay, right? Reset the password. Unfortunately, the current licensing does not allow you to reset password here. ओके सो जो भी है वहां पे ही रिसेट करना पड़ेगा. तो यहां से यूजर डिलीट किया तो फिर और एक बार सिंक होगा ना तब. नहीं नहीं यहां पे डिलीट भी नहीं होगा यूजर. देखो डिलीट भी डिसेबल्ड है जो भी है वहां पे. इफ आई डिलीट द यूजर कहां पे ऑन प्रीमाइस में डिलीट करेंगे. यहां पे भी डिलीट होना चाहिए. किसी का तो यूजर डिलीट करेंगे. रुक सो श्रीनिवास को डिलीट कर देता हूँ. डिलीट यूजर. डन. नाउ रन डेल्टा सिंक्रोनाइजेशन. जस्ट सी कंप्लीट. जय का अभी अपडेट हुआ. ओके सो रन फुल सिंक्रोनाइजेशन. लेट्स सी. इतना ही है ना श्रीनिवास. अभी अपडेट हुआ. ठीक है. नाउ
यहाँ पे आके वो यूज़र थोड़ी देर के बाद वो डिलीट होना चाहिए, थोड़ा टाइम लगेगा सिंकिंग में बट वो डिलीट होना चाहिए। ये यूज़र थोड़ी देर के बाद गायब हो जाएगा। बट या लेट्स ट्राई, वो लॉग इन भी होना चाहिए, मुझे पता नहीं क्यों लॉग इन नहीं हो रहा है। और इससे पहले भी मैंने क्लास लिया था, नो सिंक्रोनाइजेशन इशू, बट उसमें क्या है मल्टीपल एंट्रीज आया था, डुप्लीकेट एंट्रीज, उसके कारण शायद नहीं हो रहा होगा। ओके डॉट को डॉट इन नहीं हो रहा, ठीक। लेट मी डू AD connect, suspended बोल रहे हैं। configure custom synchronization options, okay, right, next, sync all domains and OUs, next, next, yes, yes, all that. एड्रेस का जरूरत नहीं, लेट मी सी इफ इट विल सिंक और नॉट। ओके पासवर्ड राइट बैक इज, वहां से अगर लाइसेंस है उधर चेंज किया तो इधर राइट बैक करेगा पासवर्ड। ओके भी मल्टीपल OS क्रिएट किया हो अननेसेसरली, उसके कारण कुछ कन्फ्लिक्ट हुआ होगा, बट दैट्स ओके, वी हैव टेस्टेड, ओनली द लॉगिन पार्ट इज मिसिंग। आई होप दैट विल आल्सो वर्क। आइडियली वंस लॉगिन इज कंप्लीट, जे शुड सी ओनली बिलिंग ऑप्शन, राइट? जो देखिए हो गया हो गया हो गया, सिंकिंग का इशू है, देखो अभी लॉगिन हो गया जे। ओके and he can go and check the billing part. Subscription ka hai nahi, he can only do cost management, dashboards वगैरह क्रिएट कर सकता है, किसको कितना कॉस्टिंग है क्या है उतना ही कर पाएगा। ओके अगर जाके इसको ये करेंगे, भाई एक रिसोर्स ग्रुप है उसको, सॉरी एक वीनेट है या रिसोर्स ग्रुप ही क्रिएट करते हैं, राइट? बहुत सारे रिसोर्स ग्रुप है ना, एक रिसोर्स ग्रुप क्रिएट, स्ट्राइट अवे ही विल ही शुड गेट द एरर। देखो यू डू नॉट हैव अ परमिशन टू क्रिएट अ रिसोर्स। ओके Now, what I will do? I will add one more user. इसको sign out कर लेते हैं यहाँ पे. Sign out. Sorry, leave. So, यहाँ पे, कहाँ पे? Go to यहाँ पे. Refresh. वो user Srinivas चला गया क्या? वो देखो, Srinivas आई क्या यहाँ पे? नहीं, Srinivas चला गया. देखिए, अभी. हाँ, शायद वो नहीं है. हाँ? Yeah, he's gone. He's gone. So, थोड़ा टाइम लगेगा उसको डिलीट होने में, बट या साइफ को ये परमिशन देंगे रिसोर्स ग्रुप लेवल पे, इस रिसोर्स ग्रुप लेवल पे साइफ को फुल परमिशन देता हूँ। ही इज द ओनर ऑफ दिस रिसोर्स ग्रुप, लेट्स से फॉर एग्जांपल, ही कैन डू एनीथिंग,
बट दूसरा रिसोर्स ग्रुप दिखेगा ही नहीं, ओनर ओके रादर देन ग्रुप आई से इंडिविजुअल यूजर साइफ डन. रोल असाइनमेंट्स नीचे आके देखिए, बहुत सारे मैंने क्रिएट किया था पुराना, अमित को भी दिया था, ही इज रीडर एट दिस रिसोर्स लेवल, साइफ ओनर एट दिस रिसोर्स लेवल ओके. बिलिंग टीम को भी दिया था बट इनहेरिटेड फ्रॉम सब्सक्रिप्शन, ही कैन डू ओनली दिस टास्क. सो ऐसे बहुत सारे यूएस मैनेजमेंट पुराना, मतलब लास्ट क्लास में जब एसएन किया होगा ये. दैट्स ओके. नाउ व्हाट आई शुड डू, साइफ के साथ लॉग इन करना है. यहाँ पे देखिए कितना रिसोर्स ग्रुप है, कितना रिसोर्स ग्रुप है. पहले मेरा फुल एक्सेस है ना, गो टू रिसोर्स ग्रुप्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6 रिसोर्स ग्रुप्स ओके. यहाँ पे आके देखिए साइफ एट को डॉट इन लॉग इन हो गया. उसको सब दिखना चाहिए जी हमारा नहीं है, और रिसोर्स ग्रुप लेवल एक ही रिसोर्स ग्रुप लेवल पे फुल एक्सेस दिया, ओनर ओनरशिप एक रिसोर्स ग्रुप लेवल पे दिया, बाकी किसी रिसोर्स का ग्रुप दिखने नहीं. रिसोर्स ग्रुप्स उसके अंदर दूसरा बिजनेस यूनिट का कुछ बिजनेस चल रहा है, वो आपको दिखेगा ही नहीं है यहाँ पे. ये देखिए एक ही दिख रहा है, बट आप एज़्योर पोर्टल में जाके हर एक कंपोनेंट में जाके जो कुछ चाहिए सब कुछ डिप्लॉय कर सकते हो, बट ओनली अंडर दिस रिसोर्स ग्रुप. और बिलिंग में जाके वो बिलिंग देख ही नहीं सकते हो कितना बिल है, क्योंकि द बिल इज बेस्ड ऑन 10 रिसोर्स ग्रुप, 10 बिजनेस यूनिट्स, 10 मैनेजर्स और 10 इंडिविजुअल कंपनीज, बट एट पेरेंट लेवल कंपनी यू कैन नॉट सी व्हाट द बिल इज, सी यू डोंट हैव एक्सेस इन बिलिंग, बट यू कैन नॉट क्रिएट एनी रिसोर्स ग्रुप. ऑल्सो यू कैन नॉट क्रिएट एनी, इवन दो इफ यू आर ओनर एट दिस लेवल, उसके ऊपर लेवल पे जाके आप रिसोर्स ग्रुप बना नहीं सकते हो. ओके देखो यू डोंट हैव परमिशन, बट इस रिसोर्स ग्रुप पे अंदर जाके यू कैन क्रिएट अ वी नेट, यू कैन क्रिएट अ सब नेट, यू कैन क्रिएट अ डेटाबेस, यू कैन क्रिएट एवरीथिंग. ओके द पर्टिकुलर पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप व्हाटएवर या इसके अंदर आपका खेल है. बाकी और दो तीन रिसोर्स ग्रुप है आपको दिखेगा भी नहीं, उधर क्या बिजनेस चल रहा है, कौन क्या कर रहा है, किसको क्या एक्सेस है, कौन डिप्लॉय कर रहा है, कौन रिमूव कर रहा है, वो सारे चीज़ें आपको कुछ लेना देना नहीं. इफ़ यू वॉन्ट यू कैन गो टू योर मैनेजमेंट वीनेट, यू बिकॉज यू आर ओनर फॉर दिस रिसोर्स ग्रुप, उसके अंदर जितने भी कॉम्पोनेंट है आप मैनेज कर सकते हो, नो डाउट. सबनेट, एड वन मोर सबनेट, सबनेट टू ओके. Done successfully added because you have a permission. समझ में आया या कुछ भी समझ में नहीं आया? समझ में. Understood. Okay, so I hope I covered what I have written here. End user assign roles and permission. Yeah. Hmm. Yes. इतना लंबा steps, इसलिए बोला कि weekend में करते हैं. आज मॉर्निंग में भी सेम सेशन फॉर अदर. ओके ओके कैन आई स्टॉप हियर और यू हैव एनी क्वेश्चंस? आई कैन आई विल सेव दिस. हाँ समझ में आया प्रोसीजर क्या है, कैसे क्या? नवंबर बेस्ट ये है ना आपका, यही है ना आपके अंदर जो फाइल्स है एडी. ओके वहाँ पे सेव कर दिया स्टेप्स इन केस इफ यू गाइस वांट टू रेफर समथिंग. लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग फर्स्ट, 2 hours 30 minutes. और मैंने बहुत सारे चीज़ें इन द सेंस एक एक पॉइंट पे अगर हम जाएंगे यू विल नॉट बी एबल टू क्लोज दिस आउट.